नमस्कार सर, नमस्कार नमस्कार नमस्कार, वेलकम सर। प्रियंका सिन्हा जी, काइंडली आप मंच पे आए। नमस्कार नमस्कार प्रियंका जी, आपका भी स्वागत है कलात्मक सफरनामा के मंच पर। बहुत बहुत धन्यवाद। आज कलात्मक सफरनामा के मंच पर प्रख्यात चित्रकार और अनूठे लेखक, इनके द्वारा समाज और सामाजिक परिवेश से जुड़े विभिन्न पहलुओं को रचनात्मक ढंग से उजागर किया गया है, एवं उनके साथ आज प्रियंका सिन्हा जी इस मंच पर मॉडरेटर के तौर पर हमारे साथ होंगे, जिन्होंने कला के क्षेत्र में अपने व्यक्तिगत अनुभवों एवं कलात्मक पक्ष के आधार पर अपना नाम स्थापित किया। तो रितु जी, मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि आप मंच पे आए। आज कलात्मक सफरनामा के एपिसोड 15 के मंच पर हमारे मुख्य अतिथि अशोक भौमिक जी, जो कि एक प्रख्यात चित्रकार एवं लेखक हैं, का हार्दिक स्वागत है। अशोक भौमिक जी एक बहुमुखी प्रतिमा से सराबोर कलाकार हैं, जो पिछले 4 दशक से कला के क्षेत्र में बहुमूल्य योगदान दे रहे हैं। इनके साथ इस मंच पर आज प्रियंका सिन्हा जी बतौर मॉडरेटर शिरकत करेंगी। कमिंग बैक टू भौमिक जी, ही इज नोन फॉर रेंडरिंग विद पेन एंड इंक यूजिंग क्रॉस हैचिंग टेक्निक, व्हिच हैज नाउ बिकम एन इंडिपेंडेंट मीडियम इन इटसेल्फ विद हिज शीयर डिटर्मिनेशन। Ashok Bhaumikji has participated in many national and international solo and group shows. Few of his noteworthy national one-man shows are Son and Beggar, held at Nehru Hall, Azamgarh and Academy of Fine Arts, Calcutta. He held 4 solo shows at Jahangir Art Gallery, Mumbai in 1991, 1994, 1997 and 2004. His noted international solo shows include Works on Paper at Admit One Art Gallery, New York, USA, 1999, Street Children at Hemel Art Gallery, Lahore, Pakistan, in 2005, Tribute to Tagore, organized by Indian Embassy in Japan, Tokyo, in 2017. His group exhibitions were held at various art centers in India, Pakistan, Dubai, Barcelona, Sydney and New York. His other important participations include delivering lectures, attending seminars and being a part of jury to art exhibitions. Important national and international lectures include My Time, My Art in National College of Arts, Lahore, Pakistan, Paintings of Rabindranath Tagore at Indian Embassy, Japan and University of Foreign Studies in Japan, 2017. War paintings at Indian Institute of Mass Communications, New Delhi and in other cities. जहां lectures की बात आती है, इंडिया का शायद ही कोई ऐसा प्रांत या शहर हो जहां पर इन्होंने जाकर कला पर लेक्चर ना दिया हो। अशोक भौमिक जी ललित स्टेट ललित कला अकेडमी यूपी एंड कालिदास अकेडमी उज्जैन एमपी के बतौर ज्यूरी भी रह चुके हैं। He also attended a seminar on gender perspective in Asian art on occasion of Asian Art Festival in 2006 at Dhaka, Bangladesh. Besides these, he is also credited with important publications. To name a few, collection of short stories, biographies, one of them titled Badal Sirsar Vyakti or Rangmanch. He also wrote novels titled Mona Lisa Hans Rahi Thi and Shipra Ek Nadi Ka Naam. He also wrote a book on Gulzar's life titled Zero Line Par Gulzar, published by HarperCollins India 2015, and a coffee table book titled Paintings of Rabindranath Tagore. Some of his noteworthy works under publication include 100 Great Paintings in 2 Parts, Truth of Indian Art, Life and Art of Amrita Shergill. He is also writing a weekly column in Ravi Rang of Prabhat Khabar, a widely circulated Hindi daily. And his works are in collections of Ulema Museum, Germany, Modern Museum, San Francisco, Lalit Kala Academy, Delhi, National Gallery of Modern Art, New Delhi. List of accomplishments is endless. And this was just a glimpse of few of his achievements. Now coming back to Priyanka Sinha ji, she is a very talented and multidisciplinary artist. Her series of solo shows titled Aspiration 1, 2 and 3, held in Art and Craft College, Patna in 2001,
2002 and 2003 respectively were highly appreciated. Lately, she has held a solo show at Bangalore titled Unframed One in 2020. Besides this, she has held many group shows with senior artists in reputed galleries in India. She is also a recipient of many awards like Chitra Bhushan Award in 1993, Buddha Education Development Center Arts and Crafts Award, to name a few. Priyanka ji is also credited with many publications, noteworthy ones being First City Magazine in 2008, The Daily City Magazine 2018, and Golden Beats of Contemporary Indian Art, second issue. Her works adorn the private collections of eminent stars, film stars, galleries, and also at Canada, Japan, and Sri Lanka. इन्हीं शब्दों के साथ मैं गुरदीप धीमान जी, जो कि कलात्मक सफरनामा के फाउंडर मेंबर हैं, से रिक्वेस्ट करती हूँ कि वो आगे के संचालन के लिए आए. थैंक यू सो मच गुरदीप जी, प्लीज. थैंक यू रितु जी, थैंक यू, बहुत बहुत शुक्रिया. एंड शोक सर, हमारी ऑडियंस हमारे साथ जुड़ चुकी है, और सबसे पहले सर आज आप कलात्मक सफरनामा के मंच पे आए हैं, तो मैं आपके मैं चाहता हूं कि आप कुछ अपना जो एक्सपीरियंस है वो आप शेयर करें, उसके बाद मैं प्रियंका जी से रिक्वेस्ट करूंगा, फिर वो जो आगे का संचालन है प्रोग्राम का वो करेंगे. तो सबसे पहले सर मैं चाहूंगा कुछ आप शब्द हमारी ऑडियंस को कहना चाहेंगे, तो प्लीज शेयर करें. बहुत बहुत शुक्रिया आपका कि आज आपने मुझे मौका दिया अपने मित्रों से मिलने का. 1.5 साल से जो माहौल बना हुआ है, सब दरवाजे में बंद हैं, हम लोग लॉकडाउन हैं, और हालांकि चित्रकार कभी लॉकडाउन नहीं होता है, वो कितनी ही कोशिश क्यों ना कर ली जाए, चित्रकार हरदम फ्रीडम रहता है, वो अपना काम करता है. पर इतने 1.5 साल के समय में लोगों से ना मिलना, लोगों से बातचीत ना करना, और एक घुटन सी भी महसूस हो रही थी, तो आज आपने मुझे उसका मौका दिया कि आप लोगों से सबसे बात कर पा रहा हूँ. और क्योंकि मुझे लगता है कि संवाद बहुत ज़रूरी है. मैं साइंस का स्टूडेंट था, आज भी साइंस का स्टूडेंट हूँ. मैं आर्ट को पढ़ना चाहता था, जानना चाहता था, लेकिन घर का माहौल ऐसा था कि अगर आप साइंस नहीं पढ़ते तो आप अनपढ़ गिने जाएंगे. और पेंटिंग तो खैर छोड़ ही दीजिए, उसके बाद शौक है तो ठीक है, उसका पूरा समर्थन मिलेगा, पर आपको ग्रेजुएशन करना पड़ेगा साइंस में, और मिनिमम जो है पोस्ट ग्रेजुएशन साइंस में हो जाए, उसके बाद जो मन में आए कीजिए, पेंटिंग कीजिए ना कीजिए, ये उस समय का माहौल था, और उसके पीछे लॉजिक भी मुझे समझ में आता है. लेकिन बहुत शुरुआती दौर से मैं आर्ट्स कॉलेज जाता था. आर्ट्स कॉलेज में मुझे लोग नहीं पहचानते थे, मैं उन लोगों को नहीं पहचानता था, मेरे लिए वो बहुत श्रद्धेय हुआ करते थे. इवन जो BFA का जो फर्स्ट ईयर का स्टूडेंट था, वो भी मुझे लगता था कि किसी बड़ी किस्मत वाला आदमी होगा कि आज आर्ट्स कॉलेज में आया, मैं कहाँ साइंस लैब में घूम रहा हूँ. तो मैं इतवार को कभी कभी जाता था लखनऊ आर्ट्स कॉलेज, और उसके जो बंद खिड़कियाँ और दरवाजे बंद होते थे इतवार में, और मुझे इतवार को समय मिलता था, तो मैं कांच के अंदर से झांक की खिड़कियों के अंदर से जो देखता था मैं क्या काम हो रहा. आप लोगों को जो याद है कि वो 73-74 का समय था, जब खूब इम्पैस्टो का काम हो रहा था, थिक कलर और टेक्सचर लगाए काम हो रहा था, उनको मैं देखता था कि यार ये ऐसा काम हो रहा है. तो उस एक जरूरी बात के बाद मैं अपनी बात खत्म करूंगा. उस समय बहुत सारे एग्जीबिशन होते थे, जैसे अब नहीं होते हैं, अब तो दुकानें सस्ती हैं, एग्जीबिशन नहीं होती. तो उस समय जब बहुत एग्जीबिशन होते थे, मैं एग्जीबिशन जाता था, तो अपने को ट्रेन करने के लिए एक मैंने अपना उपाय निकाला, किसी ने बताया नहीं था, कि मैं अपने साथ एक पैड रखता था, नोटबुक रखता था, और मैं रिव्यू लिखता था. जैसे किसी अखबार ने हमसे कहा नहीं कि रिव्यू छपने वाली थी, पर मैंने उस रिव्यू को लिखना शुरू किया, और जो कुछ भी समझ में आता था मैं लिखता था. उस दौरान मुझे एक बात मुझे समझ में आई, और मैं अपने जूनियर साथियों को, जो हमारे दोस्त हैं, उनको मैं बार बार कहता हूँ कि कोई भी पेंटिंग देखिए, हमारी आदत होती है कि यार इसमें जो थोड़ा सा रेड बढ़ जाता ना तो मज़ा आ जाता, और इसमें तो पेंटिंग तो बिल्कुल ख़त्म कर दी, चौपट कर दिया. जो इस तरह के हमारे जो भाव आते हैं, अगर आप इसको थोड़ा सा घुमा लें कि जो बुराई है, गड़बड़ी है, उसको जाने दीजिए, अच्छाई क्या है, तो आपको ज़रूर अच्छाई मिलती है. मैंने कई सैकड़ों एग्जीबिशन देखे हैं, और हर पेंटिंग के सामने खड़े होकर मैंने यही पूछा है कि यार जो कुछ है बुरा वो तो हम भी समझ रहे हैं, आप भी समझ रहे हैं, पर इसमें अच्छाई क्या है. अच्छाई ढूंढते ढूंढते मुझे फ्रेमिंग की समझ में आ गई,
ऐसे गंदे गंदे पेंटिंग थे जिसमें कुछ भी अच्छाई नहीं दिखाई पड़ रही है, पर मुझे फ्रेम बड़ा अच्छा लगा कि अगर ये पेंटिंग में डीप ब्लू इस्तेमाल किया गया है, पर आर्टिस्ट ने कितनी समझदारी से या फ्रेमर ने इसका फ्रेम लगाया। यानी कि मैं कहता हूँ कि जो भी पेंटिंग कर रहे हैं हम लोग, अगर थोड़ा सा पॉजिटिवली पेंटिंग को देखें तो दुनिया में ऐसी कोई पेंटिंग नहीं जिसमें आपको कुछ, जिससे आपको कुछ ना मिले, और इससे बड़ी शिक्षा जो है किसी आर्ट्स कॉलेज में देना संभव नहीं। आपको जरूर आपके आसपास चीजें हैं, जो कहते हैं ना कि आज जैसे गुरु पूर्णिमा है, कई लोगों ने फोन किया मुझको बधाइयां दी, पर गुरु तो आपके अंदर होता है, आपकी आंखें जो होती है वो गुरु होती है, वो सिखाती है दुनिया में क्या है। अगर उसका फोकस आप चेंज कर लेते हैं तो आप कुछ और सीख जाते हैं। हमारे समाज में लोग अच्छे भी हैं, बुरे भी हैं, सब कुछ है, पर वो सीखते हैं, और क्या सीखना है इसका मकसद लोगों को पता रहता है। तो इतनी मुझे बात कहनी है, बाकी आगे सवाल पूछें। थैंक यू सर, थैंक यू। प्रियंका जी, मैं चाहूंगा कि जो आज का जो सेशन का जो आगाज है वो आप करें, और क्वेश्चन से जैसे भी आपको ठीक लगता है, क्योंकि आज आपका और सर का दिन है, तो हमने भौमिक सर को सुनना है, क्योंकि जो इनका जो एक्सपीरियंस है जो अभी तक का, वो कमाल का रहा है, और हमेशा हमारी सबकी एक जिज्ञासा होती है कि ऐसे बड़े आर्टिस्ट को हम सुने, उसके काम को पहचाने, और जो वो बोलते हैं उसे हम किसी ना किसी रूप में ग्रहण करने की कोशिश करें। और ये एक मादा जो होता है, ये हर किसी में नहीं होता, ये मादा रखना पड़ता है। तो सो इसी शब्दों के साथ प्रियंका जी आप आए और प्रोग्राम शुरू करें। बहुत बहुत धन्यवाद गुरदीप जी, और पूरे टीम मेंबर को मेरे तरफ से धन्यवाद मुझे यहाँ आमंत्रित करने के लिए। और मैं अभी सर ने जो बोला, इतना खूबसूरत सर ने कहा कि हम पेंटिंग्स में देखते हैं तो बहुत कुछ मिल जाती हैं चीजें। पेंटिंग्स में ही नहीं, सर ने फ्रेम को भी देखा कि फ्रेम कुछ आप जाते हैं शोज पे देखने के लिए, तो पेंटिंग में आपको नहीं भी मिले तो आपको दीवारों पे कुछ मिल सकता है, आपको फ्रेम पे कुछ मिल सकता है, तो आप खाली हाथ तो नहीं लौटने वाले हैं। सर के हिसाब से बिल्कुल सही सर ने कहा, आंखें खुली रखें तो बहुत कुछ मिलेगा। तो सबका धन्यवाद करते हुए रितु जी आपको भी मुझे थैंक्स करना था खूबसूरत शब्दों में मुझे नवाजने के लिए, तो बहुत बहुत धन्यवाद। मैं अपनी दो चार लाइन से शुरू करना चाहूंगी बात को, और फिर तो आज मंच सर का है तो मुझे ज्यादा बोलने की जरूरत नहीं है सर, है ना। तो एक्चुअली मैंने ऐसे सोचा कि जो जिंदगी है वो कितनी रहस्यमयी है, हम सब लगे हुए हैं, हो सकता है कुछ ऐसे चीजों को पाने के लिए भी चले हुए हैं जो मिले ना मिले पता नहीं है, पर फिर भी दौड़ लगा चुके हैं, हम कहीं रुक नहीं रहे, दौड़े जा रहे हैं, दौड़े जा रहे हैं। तो ऐसे मैंने कुछ सोचा एक दिन, और मैंने अपनी रहस्यमय जिंदगी को थोड़ा सा पन्नों और इंक का सपोर्ट दिया। तो मैंने लिखा है, रहस्यमयी है तो जिंदगी, पहले गूंदना पड़ता है, फिर आकार में लाना पड़ता है, फिर थोड़ा सुखाना पड़ता है और पकाना भी पड़ता है, फिर जलने से पहले भट्टी से बाहर निकालना पड़ता है, तेल बाती जुगाड़ करनी पड़ती है, और सबसे जरूरी बात की आग भी सुलगानी पड़ती है, उजाला बरकरार रहे इसलिए बुझने से बचाना भी पड़ता है, जोर से हवा जो चले दोनों हथेलियों से लौ को संजोना पड़ता है, बाती टिकने तक रोशनी भी टिकती है। सो जब तक तब बाती टिकती है तभी तो रात भर रोशनी रहती है। तो अभी हम आज के समय में यही कर रहे हैं, अपनी अपनी बाती को ना दोनों हाथों से संजो रखा है हम लोगों ने, और ये टीम बनाई, ये भी एक संजोने का ही काम किया है हमने, कि सब एक पॉजिटिव वे में सोचें अभी, और कला पे कुछ चर्चा करें, एक जगह एक समूह में बैठें, इससे भी हम एक ऐसा माहौल क्रिएट कर रहे हैं जिस समय हम थोड़े देर तक स्ट्रेस से बाहर हैं। हर कलाकार अभी अपने एक ऐसे जोन में है, वो खामोश भी बैठा हुआ है तो कुछ चाह है उनकी सुनने की अभी, और वो वेट कर रहे हैं बहुत ही बेसब्री से कि सर कुछ कहने वाले हैं अभी, है ना। तो मैं सर के सामने अब, रितु जी ने सब कुछ कहा ही, लेकिन फिर भी हमारे बीच में बहुत सारे स्टूडेंट्स और कलाकार मित्र हैं जो जानना चाहते हैं कि अशोक दा कहाँ से आते हैं, उनका जन्म कहाँ हुआ, और उनकी शुरुआती दिनों में शिक्षा दीक्षा कहाँ से हुई, किसी का प्रभाव जो पड़ा हो आपके ऊपर, तो थोड़ा सा पहले शुरुआत में इसकी चर्चा हम कर लें।
मैं दरअसल मेरा जन्म नागपुर में हुआ और नागपुर उस समय जब मेरा जन्म हुआ तो उस समय वो मध्य प्रदेश का अंश हुआ करता था। जब जन्म के बाद वो महाराष्ट्र में चला गया तो नागपुर में जन्म हुआ, फिर आरंभिक पढ़ाई लिखाई कानपुर में लखनऊ में हूँ, उसके बाद कानपुर चले आए। कानपुर से नौकरी जब मिली, MSc करने के बाद नौकरी मिली तो आजमगढ़ चले गए। आजमगढ़ में करीब 10 साल रहे, उसके बाद वहाँ से इलाहाबाद चले आए। इलाहाबाद में फिर 9 साल रहे, फिर कलकत्ते चले गए, फिर वहाँ कुछ समय रहे। इसका मतलब ये है कि मतलब मैं एक जगह रुका नहीं, चलता चला गया। तो इससे इतने दिनों बाद जब बाल सफ़ेद हो चुके हैं और तब मुझे लगता है कि कहीं तो गड़बड़ है। जब लोग कहते हैं कि मेरा प्रदेश मेरा बिहार है, बिहार का मतलब मधुबनी है, मेरा प्रदेश है, मेरी लोक कला है। मध्य प्रदेश का कहता है कि मेरा प्रदेश है, भोपाल है, गोंड है, और इसके महाराष्ट्र के लोग कहते हैं कि वारली है। तो मेरा तो कुछ भी नहीं है, मेरे तो पूरी दुनिया है। तो ये एक एडिशनल एडवांटेज देता है और मैं इसी को बांटता हूँ कि कभी भी अपने को छोटे छोटे दायरों में मत बांटिए, उसके खतरों को बाद में समझेंगे। जब आप पेंटिंग करते हैं, जब दिमाग में ये रहता है कि मैं अपने जो जड़ों को मैं ख्याल रखूं, जो बड़े आसानी से लोग कहते हैं ना अपनी जड़ों की तरफ, तो मैंने कोशिश नहीं की है। ये मेरे साथ घटित हुई कि मुझे जड़ नहीं मिला, और जड़ न मिलने से मैंने चारों तरफ देखा, जहां से मैं ले सकता था मैंने वहां से लिया। तो जब मैं स्टूडेंट था, जब ग्रेजुएशन कर रहा था या उसके पहले मैं पेंटिंग तो करता ही था, तो मैंने अपनी पहली एकल प्रदर्शनी की थी 1974 में, जो कि गुरदीप भाई अभी आपको उसका इनविटेशन कार्ड भी दिखाएंगे। तो अब ये लगता है कि 74 का मतलब है कि आज जो बैठे यहाँ सुन रहे हैं तो बहुत बड़ी तादाद में ऐसे लोग होंगे जो उस समय पैदा भी नहीं हुए थे। तो ऐसा लगता है कि वो आदि पुरुष बोल रहा है कि एकदम पूरा भरा हुआ, इतना इतनी तजुर्बा नहीं। हर पेंटिंग के सामने एक क्राइसिस होती है, और मैं समझता हूँ कि जब कोई लोग कहता ना कि साहब वो कमाल करते हैं, तो पेंसिल उठाते हैं सट से एक मिनट में वो घोड़ा बना देते हैं, ये कोई पहाड़ा नहीं है कि आपको रट गया है। जो लाइनें हमारी रट जाती है, इसके साथ पहले दिन से मेरा संघर्ष था कि मुझे एक ऐसा रूट लेना है। अपने को कन्विंस करता था कि जो पेंटिंग हमने इनहेरिट किया, क्या वो हमारी पेंटिंग है? या चूंकि मेरा परिवार है, मैं हिंदुस्तानी हूँ, तो जो कुछ हिंदुस्तान में वही श्रेष्ठ है। हम विश्वगुरु हैं और हम दुनिया में श्रेष्ठ माने जाए, इस चक्कर में हम कभी नहीं पड़े। ये तभी संभव हुआ कि जब मैंने अपनी पढ़ाई अपने ढंग से की, अपनी तैयारी अपने ढंग से की, मुझे आर्ट्स कॉलेज में जाने का मौका नहीं मिला। और मुझे ये भी लगता है कि मैंने जितने लोगों को देखा मेरे साथ, बहुत कोशिश करके भी इस जंजाल से निकल नहीं पाते हैं। तो मुझे इस मामले में रविन्द्रनाथ टैगोर की बहुत मदद मिली जब उनको मैंने पढ़ा, उनको जाना, और खासकर जो उनकी राय पेंटिंग्स के बारे में। तो मेरी काफी सारी चीजें मुझे मैं समझता हूँ कि जिस तरह से मैं सोच रहा था या मेरी सोच को उन्होंने प्रभावित किया, और जहां आज मैं खड़ा हूँ, अच्छा हूँ बुरा हूँ जो भी हूँ, वो समाज और ऐसे लोगों की देन। कोई सवाल अगर हो तो कहीं ना कहीं आपको लगता है सर कि एक तरह से एकेडमी का आपको प्रशिक्षण नहीं मिला, तो आप ज्यादा अपने तरफ ध्यान दे पाए, आप ज्यादा बरत पाए अच्छे से, ऐसा आपको कुछ लगता है? नहीं, मुझे ये लगता है कि पढ़ना तो पड़ता है। अच्छा ये होता है कि जो आदमी BFA कर रहा है, MFA कर रहा है, उसके एक निश्चित समय के बाद डिग्री मिल जाती है, वो पेंटिंग करता है। मेरे साथ ये दिक्कत हुई कि आज भी मैं स्टूडेंट ही हूँ, मुझे डिग्री नहीं मिली, और डिग्री कब मिलेगी ये भी नहीं पता। तो ये जो पूरी जिंदगी स्टूडेंट बने रहने का जो आनंद है, मैं तो डेफिनेटली कहता हूँ कि मेरा एडवांटेज है कि मैं स्टूडेंट और मैं सीख रहा हूँ जी। सर, तो जैसे आप एक लंबे समय से विभिन्न कला धाराओं के साथ जुड़े रहे हैं, आपने उपन्यास लिखे, संस्मरण लिखे, आप रंगमंच से भी जुड़े रहे, रंगमंच के लिए सर ने बहुत कुछ लिखा है, तो बहुत नजदीक से जुड़ाव होने से आपको क्या लगता है कि सभी कलाएं एक दूसरे से सघन रूप से जुड़ी हुई हैं, और उस पे आपकी क्या राय है, आपने क्या अनुभव किया अब तक? ये बहुत अच्छा सवाल है, क्योंकि कलाओं के बारे में हम लोग जब बात करते हैं तो प्राय एक सांस में बात करते हैं। जैसे कहते हैं ना कि रंगमंच, कहानी, कविता, संगीत, चित्रकला आदि आदि। तो हमारे यहाँ देखेंगे, अगर दिल्ली में जाएंगे ना, वहाँ पे एक बिल्डिंग है जिसका नाम रविंद्र भवन है,
उसके एक मंजिल पे एक कला, दूसरी मंजिल दूसरी कला, तीसरी मंजिल, इस तरह से आर्ट मैनेजमेंट होता है। अगर आप समझते हैं कि कलाओं का अंतर संबंध ऐसे होता है कि सभी कलाएं एक दूसरे से मिली हुई घुली हुई है, तो मुझे लगता है कि चित्रकला को तो अलग करना चाहिए। उसे कई कारण है कि चित्रकला अन्य कलाओं के साथ जोड़ के नहीं देखा जा सकता। चित्रकला की अपनी पहचान होती है, अपना उसका एक ईडियम होता है, उसको जो लोग नहीं समझ रहे, हम लोग प्रैक्टिसिंग आर्टिस्ट हैं, हम लोग उसको रेगुलर फेस करते हैं कि क्योंकि मैंने देखा है कि अगर कहानी लिखते हैं आप, जैसे प्रेमचंद की कहानी है ईदगाह, तो ईदगाह का एक शीर्षक होता है ईदगाह, फिर उसमें हामिद के बारे में कहानी शुरू होती है, धीरे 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 हामिद जो है वो चिमटा खरीद के लाता है और अपने नानी को चिमटा देता है, दोनों रोते हैं, एक खुशी के आंसू है, रोते हैं। इस तरह से कहानी खत्म होती है। इसका मतलब कहानी लिखने वाला उसने ईदगाह नाम दिया होगा, फिर पहली पंक्ति लिखी होगी, दूसरी तीसरी करते हुए वो अंतिम पंक्ति तक पहुंचा है। लेकिन चित्रकला में आपने किस तरह से बनाया है इससे दर्शक का कोई मतलब नहीं। आपने कहां से शुरू किया था, कहां खत्म किया है, ये आप नहीं कह सकते कि भाई मैंने तो इस तरह शुरू किया, आप इसी तरह देखिए। नंबर एक, इस मुद्दे पर, इस पॉइंट पे चित्रकला बिल्कुल स्वतंत्र कला है। वो एक फ्रोजन मोमेंट है, जैसे आपकी फोटोग्राफी है, एक मुहूर्त का। जैसे प्राय हम लोग बात करते हैं ना कि फला आर्टिस्ट जो है आजकल महाभारत के ऊपर पेंटिंग बना रहा है, तो महाभारत की पेंटिंग का मतलब ये हुआ कि रथ है, रथ के सामने एक आदमी बैठा हुआ है और वो पीछे मुड़ के देख रहा है दूसरे आदमी को जो अपने धनुष बाण जो है नीचे उतार के बैठा हुआ है, और आसमान की तरफ देखिएगा तो दो तीर जो है यूं लगे हैं, मतलब दोनों तीर चले हैं। सिंस इट इज अ मूवमेंट, जैसे आप फोटोग्राफर है आप जानते हैं कि 1/2000 सेकंड में जब हम फोटो खींचते हैं तो इट इज नॉट ओनली सेकेंड, 1/2000 सेकंड का एक पिक्चर है जिसमें आप 12, 15, 20 साल से चलने वाला महाभारत की युद्ध को कहने लगे महाभारत पेंटिंग बना रहे हैं। आप बना तो रहे हैं एक सेकंड का 2000वां हिस्सा और कह रहे हैं कि हम महागाथा बता रहे हैं। तो इस गलत फहमी के साथ जो है मैं समझता हूँ कि इस पर हम लोग को सोचना चाहिए, क्योंकि पेंटिंग के जरिए जब हम किसी को बात को कहना चाहते हैं तो हमें सोचना चाहिए बात कहना संभव ही नहीं, हम कहना क्या चाह रहे हैं। हम नहीं कह रहे, वो क्यूरेटर कह रहा, मेरे बाएं हाथ में क्यूरेटर मेरी पेंटिंग बता रहा है और दाहिने हाथ में समीक्षक पेंटिंग बता रहा है। तो आपको देखने की जरूरत नहीं, आंख बंद कर लीजिए, अब उनको सुनिए। और ये इस माहौल में सबसे बड़ी दिक्कत जो आज युवा चित्रकार जो है उनके साथ सबसे बड़ा प्रॉब्लम ये है कि आज एग्जीबिशन में लोग मांगते हैं कि भाई अपना कंसेप्ट नोट दीजिए। अरे भाई कंसेप्ट नोट देंगे तो अंग्रेजी में देंगे, हिंदी में देंगे, तो जो बंगाली वो क्या समझेगा, इसको हिंदी नहीं आती है। इसका मतलब ये हुआ कि आप ऐसी पेंटिंग बनाते हैं जो कि अंग्रेजी पेंटिंग है या हिंदी पेंटिंग है, किसी ने नहीं सोचा, क्योंकि इसके सोचने के पीछे एक ही दिमाग है कि सभी कलाएं एक होती है। आप पेंटिंग में कुछ भी करने की जरूरत नहीं है, अगर आपके पास जबरदस्त भाषा है और एक आध्यात्मिक कंसेप्ट है तो आपकी आधी जीत तो ऐसी ही हो जाती है। तो ऐसे माहौल में जब आप आगे बढ़ते हैं तब आपके लिए चुनौतियां और बढ़ती है, उसको शिनाख्त करना पड़ेगा। हमें खुश नहीं होना चाहिए कि कैनवस मिल रहा, रंग मिल रहा, पेंटिंग कर रहे हैं, पर पेंटिंग कहते किसे हैं इस पर हम लोगों ने कम सोचा है। तो इस पर और भी बात होगी जब मेरी पेंटिंग देख लेंगे। मैं तो स्लाइड अभी शुरू कराएंगे सर। एक्चुअली मैं जितने दिनों से सर को जान पा रही हूँ और कुछ चीजों पे चर्चा होती रही है, जिस तरह से कुछ ऐसी ऐसे साउंड मुझे उनके उनसे बात करने के दौरान मिलते थे जो मुझे कनेक्ट करता था उनके साथ बात करने के लिए। जैसे एक जो क्रॉस हैचिंग जब वो बरतते थे तो उसकी जो एक साउंड होती है ना, तो वो सब चीजें एक अजीब सा माहौल क्रिएट करता था। ऐसा हमेशा से ऐसे लगता था जैसे कि कोई एक है जो बहुत ज्यादा काम कर रहा है। तो मैंने काम करते किसी फिगरेटिव आर्टिस्ट के पास इतने वॉल्यूम में इतना ज्यादा काम, मुझे इतनी इच्छा होती थी कि मैं देखूं, और मैं काफी बार दौड़ी दौड़ी चली जाती थी कि सर का काम देखूं। तो मुझे एक्चुअली क्रॉस हैचिंग ही उनकी तरफ खींचता था जानने के लिए कि आखिर ये क्या चीज है, क्या करते हैं, और मैंने उसके पूरे प्रोसेस को जानने की कोशिश की। और ज्यादा क्या बोलूं, मैं तो खुद एब्स्ट्रैक्ट पेंटर हूँ
और लिखती भी हूँ तो एब्स्ट्रेक्शन में ही चली जाती हूँ, तो फिर भी एक फिगरेटिव आर्टिस्ट की तरफ जाना और उसको समझना, ये मैं कभी ऐसा नहीं सोचती हूँ कि हाँ फिगरेटिव आर्टिस्ट हैं तो उनकी सोच अलग है। सब हम एक परिवार की तरह ही सोच रहे हैं, बस देखने का सबका अपना अपना एक नजरिया है, वो कैसे उसको रिप्रेजेंट करना चाहता है, कैसे वो रिफ्लेक्ट करना चाहता है। सर, तो जैसा कि आपने अभी कहा कि बोलने की बात, तो शायद इसलिए ही कई बार आपसे मेरी चर्चा अभी पिछले दिनों हो रही थी, तो आप मुझे कह रहे थे कि प्रियंका, सो पता है जो चित्र बना रहा है उसको गूंगा होना चाहिए और जो देख रहा है ना उसको बहरा होना चाहिए। मैं काफी देर सोचती रही, बहुत हद तक बात सही लगी, लेकिन जो हमारे कलाकार मित्र यहाँ बैठे हैं उनको भी आप थोड़ा इससे प्रकाशित कीजिए कि आखिर इसके पीछे आपका आशय क्या था। बहुत बहुत धन्यवाद इस क्वेश्चन को उठाने के लिए, थैंक यू। इस पर बात हो। और जो मैं कह रहा हूँ उसको मान लेना, ये मेरी मतलब उम्मीद नहीं आप लोगों से कि मान लेंगे। अगर आपको समझ में आता है, क्योंकि इस रास्तों पे मैं चला हूँ, मैं इस पे यकीन करता हूँ। जो गूंगे और बहरे की बात की है कि चित्रकला में मुंह का कोई इस्तेमाल नहीं है। आप गूंगा का मतलब ये हुआ कि या तो वो बोलना नहीं जानता, या तो वो भाषा नहीं जानता है जो मैं जानता हूँ, तो मेरे लिए तो गूंगा ही है। और सुनने की जहां तक बात है, दर्शक जो है वो सुनने नहीं आता। ये कोई नाटक नहीं हो रहा, संगीत नहीं हो रहा, ये एक पेंटिंग है। और इसका जो एक डोमेन है, पेंटिंग चित्रकला का जो संसार है वो वैश्विक है, वो पूरी दुनिया चित्रकला है। ये कोई भारतीय चित्रकला और अफ्रीकी चित्रकला और अमेरिकी चित्रकला नहीं है। ये सब आपकी सुविधा के लिए बनाते हैं, क्योंकि हर चीज होनी चाहिए। खाना भी भारतीय होना चाहिए, कपड़े भी भारतीय होना चाहिए, तो लीजिए साहब पेंटिंग भी भारतीय हो जाए। ऐसा नहीं हो सकता, किसी भी सीमा में किसी चित्रकला को नहीं बांट सकते। आप जब कभी पिकासो की पेंटिंग देख रहे होते हैं, आपको पता नहीं कि आपने पिकासो का कौन सा हिस्सा आपके अंदर चला गया। हो सकता है कि वो पेंटिंग में ना आए, पर आपकी पेंटिंग के बारे में आपकी समझ को वो बनाता है। इसलिए आप ये नहीं कह सकते कि पिकासो जो है वो फ्रांस के थे। अब पिकासो को देख लीजिए कि हमारे हिंदुस्तान में जो जो हम लोग संकीर्णताओं में जीते हैं, पिकासो को देख लीजिए। वो पैदा हुए थे बार्सिलोना में, मालागा में पैदा हुए थे, पढ़ाई लिखाई बार्सिलोना किया था स्पेन में, और पूरी जिंदगी वो फ्रांस में रहे। और जब मरे भी हैं तो उनको फ्रांस में ही दफनाया गया। और हमारे यहाँ आज परेशानी इस बात की कि हम अपने ही पहचान बताते हैं कि हम मध्य प्रदेश के कलाकार हैं, तो हम जो है बिहार के कलाकार हैं, हम जो है चंडीगढ़ के कलाकार हैं। तो ये केवल बताते ही नहीं, बताते ही नहीं है, हमारी पेंटिंग में वो रिफ्लेक्ट करने लग गया। अब कल्पना कीजिए कि हम लोग आधुनिक चित्रकार कहलाते हैं और चंडीगढ़ में बसना चाहते हैं। आज आप सोचिए कि ललित कला एकेडमी में मैं जाता था, जब मैं किसी जज के होके मैं गया कल ये लखनऊ ललित कला एकेडमी में या और भी कहीं गया, तो उसने कहा था कि यूपी के ललित कला एकेडमी है, इसमें जो अवार्ड है वो यूपी के आर्टिस्ट को मिलेगा। उसको दिखाना पड़ेगा कि भाई वो यूपी में कभी रहा है या नहीं। अब कल्पना कीजिए कि किस मुल्क में हम लोग जी रहे, किस पेंटिंग का मैनेजमेंट किस तरह से हो रहा है। अगर पेंटिंग भी प्रदेश में बंटने लग गया तो फिर क्या बचेगा, जिसको देखते भी मोस्ट ऑफ सर, जी। यहाँ पे मोस्टली आर्टिस्ट ज्यादातर ऐसे ही सोचते हैं। कम से कम मैंने अपनी लाइफ में, अभी मैं 40s क्रॉस कर रही हूँ, अभी तक जो मैंने देखा है वो ज्यादातर ऐसे ही बात हम करते हैं कि हम इंडिया को रिप्रेजेंट करते हैं। तो यहाँ पे मैं वही कहना चाह रही हूँ कि ये एक धारणा आपके अकॉर्डिंगली आप इसको गलत ठहराते हैं कि इंडियन होके और इंडियननेस हम दिखा रहे हैं अगर कंट्री से बाहर, कि आप में कुछ भारतीयता है, तो वो कहाँ तक आपको लगता है कि इसको आप अपने अंदाज नहीं, में पेंटिंग के मामले में, पेंटिंग का जहां तक सवाल है, ऐसी कोई भी कला जो भाषा के ऊपर आश्रित नहीं है। सभी कलाएं जो है ह्यूमनिस्ट पर, पूरे ह्यूमनिज्म होता है, मानवतावाद होती है, हर कला में का महत्वपूर्ण हिस्सा होता है। लेकिन जो कविता लिखता है वो पंजाबी में जब लिखता है, और दूसरा कवि है जो हिंदी में, बंगला में लिखता है, मराठी में लिखता है, वो बहुत चाहते हुए भी वो आपस में जेल नहीं कर सकता। लेकिन चित्रकार जो है वो उन्मुक्त होता है। ये आपकी अपनी परेशानी है। जब मैं पाकिस्तान गया था तो वहाँ नेशनल कॉलेज ऑफ आर्ट्स की प्रिंसिपल हैं, उन्होंने मुझे रिक्वेस्ट किया कि आप यहाँ कुछ लेक्चर दें। तो मैंने एक बात कही थी कि अगर जो पाकिस्तान का आर्टिस्ट है, जब तक ये सोचने लगेगा, अगर ये सोचे कि साहब वारली जो है ना
और गोंड और मधुबनी, ये तो इंडियन लोक आर्ट फोक आर्ट्स है। और हमारी जो है ना वो थार की कला जो है हमारी है, या तक्षशिला की हमारी है। तो अगर ये सोच आप दिमाग में लेके चलेंगे तो और कुछ भी हो सकते हैं, नेता हो जाएंगे और चित्रकार नहीं हो सकते, क्योंकि चित्रकार को एक अलग किस्म का एरिया है। आर्ट पेंटिंग जो है एक ऐसा डोमेन है जहाँ पे आप घुसते हैं, तो मिनिमम चीज की जरूरत है कि आपको उन्मुक्त होना, आपको आजाद होना, आपके दिमाग बिल्कुल खुले रहने चाहिए। मैं उस दिन ही बात हो रही थी गुरदीप भाई से, मैं ये कह रहा था कि आप कल्पना कीजिए कि हम लोग ऐसे समय में जी रहे हैं जो हमारे पेंटर, हम लोग पेंटर हैं, हमारे पास रंग नहीं है। हम जब ग्रीन अप्लाई करते हैं तो दो बार सोचने लगते हैं, जब ऑरेंज अप्लाई करते हैं तो उसके साथ अलग भी नहीं होता है। हमने अपने को बांट रखा है, ये सोसाइटी इस कलर बटी है कि इट इज नॉट ए कंड्यूसिव सोसाइटी फॉर एन आर्टिस्ट। एक चित्रकार को होने के लिए ये समाज बिल्कुल नहीं। मैं जब वहां गया था, मैं आपको छोटा सा वाकया बताऊं, मैं जब एम्स्टर्डम गया था, वहां वैन गॉग म्यूजियम के बाहर मैं खड़ा हुआ था, काफी लंबी लाइन थी, मैं ऐसे काफी करीब 15-20 मिनट इंतजार करना पड़ा था। मैं सोच रहा था ऐसा क्या है वजह कि हिंदुस्तान में वैन गॉग क्यों नहीं पैदा होता। हमारे हमारे जो हिंदुस्तान की कला है, जो विश्व की सबसे श्रेष्ठ कला मानते हैं, उसमें लास्ट सफर क्यों नहीं है, या कि कुछ ना हो तो कम से कम एक वैन गॉग की पेंटिंग ही हो जाती है। कह सकते हैं कि हमारे इंडियन आर्ट में ऐसी पेंटिंग है जिनकी पेंटिंग को हमें उठाना चाहिए था अपने सर आंखों पे। अमृता शेरगिल, रविन्द्रनाथ टैगोर, उनको किसी ने नहीं पूछा। और जो आजादी के बाद जो दृश्य बन रहा है वो तो अद्भुत दृश्य है। आजादी के बाद लग रहा है कि हिंदुस्तान के कला ने एकदम आंखें खोल ली है और दनादन वो विकसित हो रहे हैं, बड़े बड़े ग्रुप बन रहे हैं और ऑक्शन हो रहा है, सब कुछ हो रहा है। पर लेकिन वो जो बेसिक समझदारी है, जो व्हाट इज पेंटिंग, एज एन इंडियन इट्स वेरी डिफिकल्ट टू अंडरस्टैंड व्हाट इज पेंटिंग। क्योंकि जब हम एक पेंटिंग में देखते हैं कि एक लड़की, एक महिला बैठी हुई है सफेद कपड़ों में, हाथ में एक सितार है या वीणा है और उसके पैरों के सामने एक हंस है, तो इसकी जो लयात्मकता, इसकी जो लिरिकैलिटी है इस मूर्ति की या पेंटिंग की, उसको समझने के पहले ही हम शिनाख्त कर लेते हैं, पहचान लेते हैं, कर ये तो सरस्वती जी है, आपकी आंख बंद हो जाती है। एक मूर्ति में जब ऑलरेडी उस पेंटिंग के बारे में हमने बचपन से सुन रखी है कि ये सरस्वती है, विद्या की देवी है, तो उसको एज ए पेंटिंग या एज ए पीस ऑफ आर्ट कंसीव करना, समझना या अनुभव करना, जिसे कहते हैं कि फील करना, वो बहुत मुश्किल हो जाता है। इसका मतलब ये कि हम पेंटिंग को फील नहीं करना चाहते, हम पेंटिंग को समझना चाहते हैं, और कोई तो है जो हमें समझाना भी चाहता है। और इस साजिश, ये सैकड़ों हजारों साल की हिंदुस्तान की साजिश है कि जिसमें कि धर्म सत्ता और राजसत्ता जो है वो बार बार हमें, जितनी पेंटिंग है, जितनी भी मूर्तियां हिंदुस्तान में हैं, उसमें आप देखेंगे कि उसकी एक कथा है और कथा से हम मुक्त नहीं कर पाते। एक कोई भी प्रोग्रेसिव सोसाइटी होता है, कोई भी अकलमंद समाज अगर होता है, तो वो जब मंदिर की मूर्तियां जो हैं जब म्यूजियम में आ जाती हैं तो मूर्तियां लिबरेट होती हैं। कला की मुक्ति जिसे कहते हैं, वो अपने संदर्भों से लिबरेट होती है। जो उसके ऊपर लादा गया है ना कि नीले रंग के जो होंगे वो दो लोग हो सकते हैं, या तो राम होंगे नहीं तो कृष्ण होंगे, तो कैसे पहचानेंगे? जिसके सर के ऊपर मोर लगा, पंख लगा होगा, वो कृष्ण होंगे, हाथ में इसके धनुष होगा। ये जो नरेशन है, ये जो कहानी आप कह रहे हैं, इसी के सहारे हम बचपन से देखना सीखते हैं। आप यूरोप को देखिए, यूरोप में ये शर्त नहीं है, यूरोप का अपना इतिहास है। मैं किसी यूरोप को महान कह रहा हूँ, हमको वो हम छोटा कह रहे, ये नहीं कह रहे। हम लोग जब भी भारतीयता की बात करते हैं पेंटिंग में, हमारे दिमाग में ऐसा रहता है कि 47 में जो आज़ादी मिली है, जो भारत शब्द आया है, उसी को सामने रख के सीधे आप पहुंच जाइए अजंता तक, अपनी मोहनजोदड़ो तक पहुंच जाइए, सब भारत है। ये अनसाइंटिफिक है। जब भी आप पीछे मुड़ के देखते हैं तो आप आगे नहीं जाते। हमारे हिंदुस्तान के जो मॉडर्न आर्टिस्ट हैं, जो दुनिया में उनके नाम पर कहा जाता है कि पिकासो ऑफ इंडिया, अब आप आधुनिक चित्रकार गणेश जी बना रहा, अब सोचिए विडंबना देखिए कि वो नरेशन से निकल नहीं पा रहा। उसको पता है कि जब मैं गणेश बनाऊंगा, मैं किसी को छोटा नहीं कर रहा हूं। एक बड़े चित्रकार को भी वो गणेश इसलिए बनाता है कि पता है कि गणेश का कंसेप्ट ऑलरेडी उसके दिमाग में है, और वो कहेगा नहीं साहब, ये तो मेरे पास गणेश की पेंटिंग आ गई। पर यही अगर कोई जर्मन या फ्रेंच आदमी होगा, वो गणेश क्यों खरीदेगा?
या खरीदना छोड़ दी, वो अप्रिशिएट किस बात को करना। आज जो 10 सरों वाले रावण को देखते हैं हम, तो हम तुरंत रामायण को सुनने लगते हैं। रावण की मूर्ति को देखते ही हमारे दिमाग में आता है कि राम लक्ष्मण सीता गए थे जंगल, वहां पे ये हुआ था, वो हुआ था, फिर कल काफी बड़ी लड़ाई हुई थी और उसमें अल्टीमेटली राम को विजय मिली थी। ये कहानी एक मूर्ति के जरिए हम धीरे चलने लगते हैं सीधे। इसी तरह जो भी हम चीज देखते हैं ना, केवल हम देखते नहीं है, हम इंडियंस जो है उसमें खोजते हैं कि इसमें क्या देखा मैंने। और जहां हमने पहचान लिया कि ये राम जी हैं, ये लक्ष्मण है, ये सीता है, या कृष्ण है, या राधा है, हम परम खुश हो जाते हैं कि हमने पेंटिंग समझ लिया। तो ये जो तरीका है, मुझे लगता है कि इस पर बात होनी चाहिए, क्योंकि ये नई तरीका। सर यहाँ पे एक प्रश्न खड़ा होता है कि भारतीय चित्रकला का एक लंबा इतिहास है, समृद्ध इतिहास है, इसमें संदेह तो नहीं है, किसी को भी नहीं है, तो कला का स्थान बहुत ऊपर है। आप किस तरह से मौजूदा कला परिदृश्य को देखते हैं, साथ ही हमारे यहाँ चित्रकला का भविष्य आपको क्या दिखता है? क्योंकि आप अभी कह रहे हैं कि चित्रकला को हमारे यहाँ कैसे उस समय देखा गया और इस समय कैसे देखा जा रहा है, तो आपको क्या लगता है आगे जाके चित्रकला का क्या स्कोप? भी स्क्रीन शेयर करता हूँ सर, सो दैट कि आपके जो वर्क्स है वो भी देखें और साथ साथ में बातचीत भी हो जाए। प्रियंका का जो सवाल है उसको मैं बाद में लेता हूँ। जी सर याद दिला देना प्रियंका। बिल्कुल बिल्कुल जी, प्लीज मेरा कुछ काम है। जी मैं सर वो ओपन कर रहा हूँ, 1 सेकेंड। सर आप हाँ, ये मेरा पहला एग्जीबिशन जो मेरा कानपुर में हुआ था, उसका एक ब्रोशर कह दीजिए, कार्ड कह दीजिए, आप समझ सकते हो उस समय की पेंटिंग क्या थी। तब भी मेरे दिल के बहुत करीब की चीज है, क्योंकि पहला एग्जीबिशन था और इसका इसका ओरिजिनल पेंटिंग भी इसके बाद है, दिखाइए। ये मेरी ओरिजिनल पेंटिंग है और इत्तेफाक से मेरे पास है। और उस जमाने में जैसे मैंने कहा कि इम्पेस्टो का जमाना था, तो ये सीलिंग वैक्स से किया हुआ काम है। और इसमें इस एग्जीबिशन में 21 पेंटिंग थी, क्योंकि मेरी उम्र 21 थी तो मैंने 21 पेंटिंग रखी थी। तो उसमें अधिकांश पेंटिंग जो थे वो ऑयल में थे और कलर्ड थे, ब्लैक एंड वाइट मैंने नहीं शुरू किया था, दो एक शायद रहे। नेक्स्ट, इसके बाद एक लंबा समय गया है कि मैं पेंटिंग ठीक से कर नहीं पाया। उसका रीज़न ये था कि मुझे नौकरी मिली और मैं आजमगढ़ में आ गया। आजमगढ़ बहुत छोटा शहर था, उसमें मटेरियल नहीं मिलता था, तो बनारस में जाके हम लेके आते थे, तो लाने में भी खाली कागज़ ले आते थे, तो आइवरी बोर्ड उस समय मिला करता था, उसके कागज़ है और पेनिंग। तो ये भी था कि जो लिमिटेशन होती है उसी से ये आर्ट पनप रही थी। तो उस समय और ये पीरियड जो था ये एमरजेंसी के बाद का पीरियड था, और उसका असर इन कामों में है। ये मेरी एकमात्र सीरीज है जिसमें कि कोई ह्यूमन प्रेजेंस नहीं है, और ये मुझे बहुत पसंद है। तो थोड़ा सा टेक्निक के बारे में भी हल्का सा। ये क्रॉस हैचिंग टेक्निक है, पेनिंग से मैंने किया है, इसमें कोई ब्रश का यूज नहीं, कहीं पे ब्रश नहीं टच है, जो भी है पेनिंग है। जो ग्राफिक्स करते हैं वो जानते हैं कि एचिंग में हम लोग जब लाइंस को नज़दीक लाते हैं तो वो डार्क हो जाता है, और जब लाइंस खोलते हैं तो वो धीरे धीरे ग्रे होने लगता है, और जब हटा देते तो वाइट हो जाता है। तो इस टेक्निक को मैंने अपना डेवलप किया था, और मुझे नहीं पता था कि इसको क्रॉस हैचिंग कहते हैं। मैंने काम शुरू किया था और फिर मुझे टैगोर की पेंटिंग भी दिखाई पड़ी, और उसके पहले भी रेम्ब्रा ने इसको काफ़ी किया, अपने एचिंग में इसका उपयोग किया है, ये 7 ब्लाइंड्समैन। तो जो मैं कह रहा था कहानी के बारे में, जैसे इसकी कहानी जो है कोई कहानी नहीं है। मेरे दिमाग में ये था कि जो रेड लाइटेड एरिया में अगर 7 अंधे, जैसे हमारे आपको शायद याद होगा एक बचपन में ब्लाइंड स्कूल के बच्चे ड्रम बजाते हुए आते थे मोहल्ले में, और वो चंदा इकट्ठा करते थे, कुछ लोग पैसा देते थे, अब पता नहीं बड़े शहरों में तो नहीं है। तो मुझे लगा कि अगर वो रेड लाइटेड एरिया में है तो क्या देख रहे हैं, और इसी को देख के मैंने इसको बनाई। कहानी जो है किसी को कहने के लिए नहीं है, अल्टीमेटली एक स्ट्रॉन्ग जो आइडिया है एक बढ़िया कॉम्पोजिशन को पैदा करता है। ज़रूरी नहीं कि उस कहानी को आप जाने, और वो होता भी नहीं है, इसको देख के आपको अच्छा लगना पड़ेगा। साइज क्या रहा होगा सर वो? ये था 22-28 के दो शीट को जोड़ के बनाया था, 44-28 का था।
ये हुसैन साहब को ट्रिब्यूट था, हुसैन साहब के जो घोड़े और उनका जो अर्ली एज था साइकिल में, वो जंगलों में जाके रात को स्केच करते थे, तो उसके लिए दो पेंटिंग बनाए थे 96 में। आगे जी, ये मेरा एक पेंटिंग का सीरीज था, इसको एक एग्जीबिशन मैंने बॉम्बे में किया था और जया जी ने, जया भादुड़ी जी ने इसको इनॉग्रेट किया था, मानुषी एंड अदर पेंटिंग्स, मैंने हमारे सोसाइटी में और माइथोलॉजी में वुमेन कैसे रिप्रेजेंट हुआ इसको लेके मैंने बनाया था और कोई नरेशन नहीं था। 97 के आसपास मैं कलर पे आया, फिर लौटा, मतलब तो ये क्रॉस हैचिंग है पर कलर है, ये भी 97 का है। सर, समय के साथ आप ये जो बदलाव आए हैं, जो सामाजिक, जो हम परावेश में अगर उसमें झांकते हैं, तो उसमें आपने उसको कैसे देखा आपने? ये देखिए, जैसे ये पेंटिंग है ना, ये पेंटिंग में जब कलकत्ते में था तब मैं उषा गांगुली, उषा दी जो नाटक करती थी, उनके साथ मैं काम करने का मौका मिला। कुछ नहीं, मतलब मैं नाटक तो करता नहीं, पर उनके पोस्टर्स बनाना, उनके सब सेट डिजाइन करना, उसमें थोड़ी बहुत मैंने मदद की दो एक नाटक में। तो उस समय मैंने नाटक के ऊपर, ये जो पिछला पेंटिंग था वो किंग लियर पेंटिंग, ये किंग लियर के ऊपर मैंने बनाया था। ऐसे आपको और भी दिखाई पड़ेंगे शायद, दो एक मैंने और भी शामिल किए हैं, आगे चलते हैं। तो ये उस समय की जो आता है उसको मैं, इसमें कैलीग्राफी भी है आप देख सकते हैं। तो ऐसे एक्सपेरिमेंट करते चले गए और मैंने सोचा था तब भी और आज भी सोचता हूँ, अच्छा ये पेंटिंग बहुत इंटरेस्टिंग है, ये मदर करेज जो ब्रेक का नाटक है, इसको उषा दी ने ये नाटक किया था, तो उस समय मैं इनके साथ था और मैंने वहाँ बनाए थे। ये लड़की जो है इसमें, जिसको बनाया, वो गूंगी लड़की है जो रात को जब डकैत आते हैं तो उसको अपने लोगों को जगाने के लिए वो बोल नहीं पाती, वो ड्रम बजाती है। तो ये कहानी, अगेन ये कहानी मैं आपसे कह नहीं रहा हूँ, ये चूंकि बात चल रही है इसलिए मैं बोल रहा हूँ, अदरवाइज इसको कॉम्पोजिशन की हैसियत से देखना पड़ेगा। हिम्मत माई नाम इसका नाटक का नाम था, तो इसमें कहीं लिखा नहीं कि हिम्मत माई, ये बैक ऑफ द माइंड जिसने मुझे प्रेरित किया ये बनाने के लिए, दैट मैटर्स। जी, ये इंटरेस्टिंग है क्योंकि ये मैंने एक्सपेरिमेंट किया था कि ह्यूमन एनाटॉमी में उस आदमी का चरित्र बताना, मैडमैन एंड द बुल, ये जो मेमोरी ऑफ आवर इमरजेंसी, अब तो लोग इमरजेंसी नहीं जानते, वो जो पागल और एक बुल, उसके बारे में मैंने सोचा कि कैसे किया जाए। तो मैंने इसके इसके हाव भाव, इसके एनाटॉमी देख के लगे कि आदमी नॉर्मल नहीं है, न केवल मैडमैन लिख देना ही नहीं है, अगर न भी लिखा जाए तब भी लगेगा कि ये केवल बच्चा नहीं है, पर उसकी हरकतें ऐसी, आगे एक आधा एक पेंटिंग मैंने शायद बहुत दी दिख रहा था। जी, ये है ना कि ट्रेन की पटरी में ये जिस तरफ जा रहा है उल्टे तरफ वो छुक छुक बजा रहा, तो इस तरह के एक एक माहौल बनाने के लिए, बैटमैन को दिखाने के लिए इस तरह के एक्सपेरिमेंट किए थे। और ये किंग फिशर के ऊपर बनाया था, और ये मेरी बहुत प्यारी, मतलब एक सीरीज था, अमीना एंड हर बर्ड्स, अमीना और उसकी चिड़िया। ये सीरीज ऐसा सीरीज है कि ये 2000 में मेरे पास ये शुरू किया और आज भी कभी कभी जिस भी फॉर्म में हो, चाहे वो स्कल्पचर हो चाहे पेंटिंग, ये आ ही जाती है। और यही जो अमीना नाम की लड़की है जो मेरी पेंटिंग में आई, ये दरअसल पेंटिंग में चिड़िया साथ लेके आई थी, आज तक वो चिड़िया मेरे साथ है। तो जब भी मेरी पेंटिंग देखेंगे तो पूछिएगा मत कि आपकी चिड़िया कैसे बार बार आए, कि उसकी चिड़िया है, वो दे गई तब मेरे पास आए। ये 2001 का एग्जीबिशन हुआ था कलकत्ते में, कतायुन सकलात जी हैं वहाँ पे, केटीडी हम कहते हैं, उनकी गैलरी में, तो उसमें ये एग्जीबिशन हुआ था। और ये किंग अर्चिन, मतलब भिखारी राजा, और ये पेंटिंग्स जैसी है ना, इस पेंटिंग को मैंने कहीं एग्जिबिट नहीं किया, इसमें कई, मतलब अधिकांश पेंटिंग ऐसे हैं जिसको कि कभी एग्जीबिशन का मौका नहीं मिला और मेरे दिल के करीब, इसलिए मैंने इसमें शामिल किया है। ये भी क्रॉस हैचिंग है, क्रॉसिंग करते हुए किस तरह का एक्सपीरियंस रहता है आपका, थोड़ा सा जो हमारी ऑडियंस है। क्रॉसिंग का मतलब अगर ग्लोरीफाई ना करें, प्रैक्टिकली दोस्तों को शेयर करने के लिए बताएं, इसमें बहुत संभल के करना पड़ता है। एक्चुअली व्हेन यू
डील विद इंक एंड पेपर और इंक एंड कैनवस, अगर वो कहीं भी एक ड्रॉप पड़ जाता है तो उसको उससे निकलना बहुत मुश्किल होता है, तो इसलिए भी। और सेकेंडली, क्रॉस हैचिंग करते समय अगर सजग ना रहे तो ये उंगलियां जो है ना ये छिल जाती है। और मैंने कई बार देखा पेंटिंग करते करते ब्लैक एंड व्हाइट कर रहा हूँ, अचानक देखा रेड लाइन्स पड़ने लग गए, तो यहाँ से जो ब्लीड कर रहा है ये, इसलिए मैं बैंडेज लगा लेता हूँ फिर करता हूँ। ये प्रैक्टिकल प्रॉब्लम है। सेकेंड प्रॉब्लम जो है वो जो निप्स हैं, वो निप्स अवेलेबल नहीं है, अब निप मिलते नहीं है, जिनके पास भी पुराना निप है वही मिलता है, तो इसके मीडियम की यही दिक्कत है कि आपको बहुत लेविशली आप काम नहीं कर सकते। ये मैंने सीरीज जो आप देख रहे हैं ये वार्ली को देख के, वार्ली की जो सरलता है, जो सिंप्लिसिटी है, जब एज ए टाउन मैन, एक जो शहर का आदमी है, मेट्रो का आदमी है, जब उसको लेता है तो उसकी क्या गति बनाता है आप देख सकते हैं। कि एज ए पेंटिंग आपको कुछ भी लगे, पर अगर आप सोचेंगे कि इसमें वार्ली की सिंप्लिसिटी है, देन ऑफकोर्स बिल्कुल नहीं है वार्ली की सिंप्लिसिटी, क्योंकि इसमें लाइट को अरेंज किया गया है, कैसे शेडो बन रहा है, तमाम तरह की जितने जितना स्किल हो सकता है उसको आपने डाला है, ये हमारी मजबूरी है। पर जो वार्ली का आर्टिस्ट है वो कितने सिंपल ढंग से बनाता है और वो साइन भी नहीं करता। और ये मेरा माई सिटी माई चाइल्डहुड एक सीरीज था, मेरा बचपन नागपुर में बीता है, तो नागपुर की याद करते हुए ये पेंटिंग था। ये पाकिस्तान में लाहौर में एग्जिबिट हुआ और ये पेंटिंग वापस नहीं आई मेरे साथ, वहीं रह गई। सर, कुछ आप लाहौर का जो आपका एक्सपीरियंस रहा एग्जीबिशन के दौरान? बहुत ही खूबसूरत एक्सपीरियंस था, वहाँ के स्टूडेंट से मिलना, वहाँ पे नेशनल कॉलेज ऑफ आर्ट्स के जो मैंने एमएफए स्टूडेंट्स के जो हॉल्स देखे, जो कमरे देखे जहाँ पे काम करते हैं, और एमएफए के जो स्टूडेंट है वो कम से कम मेरे ख्याल से 10 बाई 6 के बड़े बड़े पेंटिंग बना रहे हैं। वो शहर जो है ना पूरा आर्टिस्ट लोगों के लिए, पेंटर के लिए, म्यूजिशियन के लिए, वो जैसे वो शहर ही बना है उसके लिए। बहुत सर, जैसे देखिए अगर हम पॉलिटिकल लेवल पे देखें तो कहीं ना कहीं बहुत से डिफरेंसेस जो हैं वो हमें देखने को मिल रहे हैं, देखते हैं हम, तो क्या कोई ऐसा आपका तजुर्बा रहा कि जब आप वहाँ गए तो वहाँ का जो कल्चर है, जो वहाँ के जो लोग हैं, उन्होंने आपको कैसे एक्सेप्ट किया, तो थोड़ा सा हम जानना चाहेंगे। मुझे तो पहले दिन भी जब मैं उतरा था वहाँ पे तब भी नहीं लगा, और जब चल रहा था तब तो खैर सब दोस्त हो गए थे इसलिए बात ही नहीं। पर इतना प्यारा शहर कि आपको डरा देता है, डरा देता मतलब ये कि जिस तरह से मेहमान नवाजी वो लोग करते हैं, तो उस समय आपको लगता है कि अगर हमारे घर आ जाएंगे तो हम क्या करेंगे। मतलब आप समझ लीजिए कि वहाँ पे ऐसा कोई, मैंने अपना पर्स खोला कि मुझे केक खरीदना था, तो पर्स में मुझे इंडियन करेंसी थे, तो उसने मुझसे कहा कि क्या मैं आपको 5 रुपए का नोट ले सकता हूँ? तो मैंने उनको अरे बिल्कुल ले सकते हैं, मैंने 5 रुपए का नोट दिया। मेरे बगल में 3 लोग खड़े थे, उन्होंने कहा हमको भी अगर आपके पास दिक्कत ना हो, मैंने कहा जरूर लीजिए, मैंने अपने पर्स खाली कर दिए, 6-7 लोग खड़े थे, तो इतना प्रेम है हमार उनमें कोई फर्क नहीं है। और बाकी जो परेशानियां हैं जो भी है वो अपनी जगह पे, पर पेंटर को रिसीव करना जिस तरह से उन्होंने रिसीव किया था, 105 पेंटिंग की एग्जीबिशन थी मेरी, मैंने आज तक जितने एग्जीबिशन किए हैं इतना बड़ा एग्जीबिशन को ही नहीं किया, 105 पेंटिंग। और स्कूल के बच्चे अपने यूनिफॉर्म में चले आ रहे हैं, बात कर रहे हैं, देख रहे हैं, मैं वहां पे 1 महीना था। आप सोचिए कि मतलब ऐसी कोई सुबह नहीं, ऐसा दोपहर नहीं कि लंच कर रहे हैं तब तक डिनर का इनविटेशन मिलता था, और डिनर कर रहे हैं तब तक अगले दिन ब्रेकफास्ट का इनविटेशन मिलता था। जिनके घर में था मैं उनके यहाँ मैं खाना ही नहीं खा पा रहा, तो इतनी मेहमान नवाजी, इतनी मोहब्बत, मतलब जो लोग मिलने आते हैं आपसे, आपको गलतफहमी हो जाती है कि आप कहीं सेलिब्रिटी तो नहीं हो गए और अपने को चेक करना पड़ता है, जब ऑटोग्राफ देते हैं तो अपने को संभालना पड़ता है कि जमीन पर रहो, कहीं उड़ने नहीं लग जाते, क्योंकि एक दूसरे मुल्क में आपको इतनी मोहब्बत। और यही मैंने बांग्लादेश में देखा, ऐसा नहीं खाली पाकिस्तान में, बांग्लादेश में मुझे ऐसी मेहमान नवाजी मिली। और फिर कभी उसके बारे में बात करेंगे, पर पाकिस्तान तो सर आपकी पेंटिंग्स में काफी अभी ब्राइट कलर्स आने शुरू हुए हैं, तो मैं जो देख पा रही हूँ, तो आपका पहले लेयर कलर का होता है या फिर क्रॉस का होता है? हाँ, पहले लेयर कलर का है, पहले कलर का है। और ये सबसे बड़ा मिस्टिकल होता है कि जब आप ब्लू कलर लगाते हैं, पहले ब्लू कलर अप्लाई किया तो उसका एक रंग होता है कि ब्लू, वी नो दैट कलर, पर जब क्रॉस हैच करते हैं जो रंग निकल के आता है वो पैलेट में नहीं बना सकते, क्योंकि आपने रंग को टच नहीं किया, खाली उसके ऊपर एक मेश या जाल क्रिएट किया है ब्लैक लाइंस का, तो वो जो डार्क कलर जब ले लेता है वो बिल्कुल अनप्रेडिक्टेबल होता है कि कब क्या रंग लेगा
ये जो ब्लू जहाँ पे क्रॉसहेयर ज्यादा है एक अलग किस्म का रंग लेता है, तो ये अपने आप में क्रिएशन का मजा है जब क्रिएट करते हैं, तो यू सी सो मेनी थिंग्स हैपनिंग ऑन योर कैनवस। बहुत प्रेडिक्टेबल नहीं होता है कि क्या इफेक्ट आएगा। ये मेरा बर्ड सीरीज था, बताने की जरूरत नहीं है। सर जो आपका एक जब आप स्टूडियो में होते हैं सर, वो किस तरह का आपका एक एक्सपीरियंस रहता है जब आप काम करते हैं, और कितना समय आप देते हैं सर? तो काइंडली सर वो भी हमारी ऑडियंस के साथ शेयर करें सर। मैं असल में मेरा स्टूडियो जो है मेरे घर के पास में ही है, एक ही कॉलोनी में है, दो ब्लॉक हैं, एक ब्लॉक में मैं रहता हूँ और एक ब्लॉक मेरा स्टूडियो है। तो मैं सुबह 11 साढ़े 11 बजे मैं चला जाता हूँ, जैसे लोग ऑफिस में जाते हैं, और इस उम्मीद के साथ जाता हूँ कि मैं 4:30-5 बजे तक मैं अपना स्टूडियो बंद कर दूंगा, पर वो 9:30-8 के पहले बंद नहीं होता। और मैं लेट राइजर हूँ, मैं सुबह 9 बजे सो के उठता हूँ और रात को 2 बजे सोने जाता हूँ, क्योंकि जब मैं लौट के आता हूँ तो मैं कुछ पढ़ता लिखता हूँ, कुछ करता हूँ, कुछ नेटफ्लिक्स देखता हूँ, अपने दिमाग ठीक ठाक करके सो जाता हूँ। तो मैं किसी मुझे ऑफिस जाना नहीं है, तो मैं अगर 2 बजे भी सोता हूँ और सुबह 9 बजे तक अगर सोता रहता हूँ, तो 7 घंटे की नींद मेरे ख्याल से ठीक है। और मैं समझता हूँ कि सारे दिन जब काम करता हूँ तो मुझे आज की तारीख तक झपकी नहीं आती, आने के आने वाले दिनों के बारे में नहीं कह सकता, वो थकावट झपकी जो है वो नहीं आती, मैं करता हूँ। और ऐसे ही हमारे स्टूडियो में कम ही लोग आते हैं क्योंकि लॉकडाउन है, 1.5 साल में तो कोई आया नहीं, कभी कभार लोग आ जाते हैं। ये मेरा जो मैं कह रहा था कि जो सीरियस सब्जेक्ट्स हैं उससे बाहर निकलने की मेरी कोशिश थी, तो गुलजार साहब का जो वो गाना है ना जय हो, तो जय हो गाने को मैंने उसके पूरे एथोस को अगर आप सुनेंगे उन लाइनों को, एक गाना ना सुन के अगर कविता के रूप में लेंगे, वो जो शामियाने के तले की बात करते हैं, जो शब्द इस्तेमाल करते हैं वो अब इस्तेमाल में नहीं है। अब अगर आप दिल्ली के किसी से कहेंगे कि शामियाना तना हुआ है और कनात लगा हुआ है, तो उसके सामने एकदम नई चीज है। शामियाना क्या होता है, कनात क्या होता है, गुल्लक क्या होता है, आजा आजा गुल्लक फोड़े, ये गुल्लक क्या होता है। तो समय के साथ जो है जो हमारे बहुत दिल के करीब की चीजें हैं वो हमसे छूटती जाती है। आज मैं आपसे कहूंगा चलो यार घूमने चलते हैं, गुल्लक फोड़ते हैं, कि ये गुल्लक फोड़ना क्या क्या किसे कहते हैं वो आज की पीढ़ी नहीं समझ पाएगी। उनका तो क्रेडिट कार्ड डेबिट कार्ड दैट इज द गुल्लक। हमने ये जो पीरियड है इसको याद करते हुए मैंने इस सीरीज को बनाया था, काफी दिनों तक मेरे साथ था और आज भी मुझे मजा आता है कि कोई कॉम्प्लिकेशन नहीं, अगर मैं पेंटिंग कर रहा हूँ उसका एक मकसद एक ही होना चाहिए, द पेंटिंग शुड बी अनकॉम्प्लिकेटेड, पेंटिंग बिल्कुल अनकॉम्प्लिकेटेड हो, और कहीं हमें ये एहसास ना हो कि हम बहुत खास आदमी, हम पेंटर है ना, हम बहुत अच्छी सोचते हैं, बड़ा गुण है मेरे में, बहुत कैलिबर है। नहीं, मैं बेसिकली एक आदमी हूं और एकदम आम आदमी ऐसा होना चाहता हूँ, ये मेरे दिमाग में रहता है। मैं चाहता हूँ कि हर आर्टिस्ट के दिमाग में रहे, वो कोई बहुत विशिष्ट प्राणी नहीं है समाज का, वो पेंटिंग करता है, एक मजदूर वो ट्रक चलाता है, एक खेती खेत में एक मजदूर किसान काम करता है, दैट्स ऑल। आपका चॉइस है आप पेंटिंग करते हैं, पर आप तो उसको बेचते भी हैं, लोग दुकान भी लगाते हैं, जैसे दुकानदार लगा तो उसमें कौन सी नई बात होगी। इसलिए मुझे लगता है कि सिंपल और अनकॉम्प्लिकेटेड ये दो चीज मैं चाहता हूँ कि मेरी पेंटिंग में आने वाले दिनों में भी ये दो करेक्टर बनी रहे, क्योंकि मेरी पेंटिंग ही मुझे सिखाते हैं, कभी मैं ज़्यादा कॉम्प्लिकेट कर देता हूँ तो वो पेंटिंग मुझे बताते हैं कि ये तो आपने आपका वो नहीं था, डोमेन नहीं था। आई वॉन्ट टू मेक इट वेरी सिंपल एंड अनकॉम्प्लिकेटेड। एक चीज और सर, हम जैसे अभी जो सीरीज हमारे सामने चल रही है जी, इसमें सर खास तौर पे शायद जितने हमारी ऑडियंस आपके वर्क्स को देख रही है, तो सर यहाँ पे क्वेश्चन रेज होता है कि जो हमने आपको जो पिछले वर्क देखे हैं उसमें सर आपने पूरे कैनवस को जो आपकी जो टेक्निक है उससे पूरा भरा गया है, लाइट शेड्स का आपने बड़ा ध्यान रखा है, लेकिन अभी जो हम वर्क देख रहे हैं उसमें खास तौर पे किसी एक पर्टिकुलर एक या दो कलर्स को प्रमुखता दी गई है, वो ऐसा क्यों सर? ये कहना बड़ा मुश्किल है। देखिए जो होता ये है कि मैं एक चीज़ विश्वास करता हूँ कि जब जो भी आप कुछ काम करते हैं ना वो आपका थीसिस होता है, उसकी तुरंत बाद उसका एक एंटीथीसिस अपने दिमाग में चलता है, इन दोनों के मिलने से सिंथेसिस के बाद आप एक नई जगह पहुंचते हैं, वो फिर वो थीसिस बदल जाता है। नॉर्मल जो प्रोग्रेस का जो प्रक्रिया जो है बढ़ने का आगे बढ़ने का वो यही है कि जो आप करते हैं तुरंत आपको लगता है कि नहीं कुछ और, कुछ और को वो जो आपको अल्टरनेटिव होता है
वो आपके कर किए के साथ दोनों के आपस में मिलके सिंथेसाइज करते हैं। तो थीसिस और एंटीथीसिस लीड्स टू सिंथेसिस, और फिर सिंथेसिस जो है वो फिर थीसिस बन जाता है। तो इसलिए ये कहना आज इतने दूर आके मैं कह नहीं सकता कि ऐसा क्यों हुआ। जैसे ये पेंटिंग है, ये 2017 की है, इसमें पूरा क्रॉस हैच है, ये 40x40 इंच की पेंटिंग है, बहुत बड़ा, बहुत मेहनत किया है इसके साथ। पर सवाल मेरे मेहनत का भी नहीं है, जैसे कि प्रियंका ने कहा ना कि क्रॉस हैचिंग बड़ा वो पेनफुल टेक्निक है, लंबा, वो सब टेक्निक से कोई फर्क नहीं पड़ता। जिन्होंने कैनवस के ऊपर रंग मार दिया और अच्छी पेंटिंग बन गई, उसकी पेंटिंग बन गई, वो पेंटिंग भी पेंटिंग है और मेरी पेंटिंग भी पेंटिंग है। इसका असेसमेंट ये नहीं होगा कि अशोक भौमिक ने बड़ी मेहनत की। अरे बड़ी मेहनत तो मजदूर करते हैं भाई जो सड़क बना रहे हैं, हम लोग मेहनत के लिए नहीं एग्जिबिट करते। आप पेंटिंग देखिए, उसमें मेहनत क्या गया है, क्या टेक्निक है, क्रॉस हैचिंग है, नहीं तो आर्ट हिस्टोरियन और आर्ट क्रिटिक की बात है। पर आम आदमी इसको देखेगा या तो पसंद करेगा, नहीं रिजेक्ट करेगा, अगली पेंटिंग देखेगा। तो मेरे लिए बहुत खुला एक ओपन खेल है इसका, इसमें मैं कोई कंफ्यूजन मुझे नहीं है कि मैं दर्शक को मजबूर नहीं कर सकता कि आप इस मेरी पेंटिंग देखिए देखिए, क्योंकि मुझको ललित कला एकेडमी ने 2 बड़े-बड़े पुरस्कार दिए, ये मैं नहीं कह सकता। कोई भी कहानी मेरी पेंटिंग के बाहर नहीं तैयार हो सकती, मेरे बाहर भी नहीं तैयार हो सकती। मैं बड़ा कलाकार इसलिए हूँ कि मैं नंगे पैर चलता हूँ, इसके साथ में नहीं हूँ जी। पर नंगे पैर वाली बात जो आपने कही सर, कहीं ना कहीं आपको किसी से जोड़ भी रहा है, बहुत मजबूत जोड़ से। जैसे कि एमएफ हुसैन के काम को अगर हम देखते हैं तो वहां पे घोड़े दौड़ाए जा रहे थे, काफी घोड़े बेचे जा रहे थे। इसी तरह से आपकी पेंटिंग में भी कहीं मैं देख रही हूँ बुल की बड़ी प्रधानता है, तो इसके पीछे भी आपको की जो रही है क्या सोचकर आपने किया है? हम तो सब अभी ये क्वेश्चन करने ही वाले हैं बहुत सारे लोग, तो मुझे लगा मैं आपसे पूछ लूं ये चीज। जी जी जी, नहीं ऐसी कोई बात नहीं है। बात ये है कि जो इंडियन आर्ट है, जब बात तुमने छेड़ी दी इंडियन आर्ट में, मैं इसको बाद में आता तब भी जब सवाल है तो अभी आता हूँ कि इंडियन आर्ट में जब मैं बाहर गया, बाहर लोगों से मिला, उनकी पेंटिंग देखी, तो मुझे स्ट्राइकिंग डिफरेंस ये मिला कि इंडियन आर्ट जो है रिपीटेटिव आर्ट, रिपीटेशन है। आप एक चीज बना लीजिए, अगर वो बिक गई तब तो आपको कहीं नहीं जाना है, आपको वहीं बनाते चले जाना, चाहे जामिनी राय हो, चाहे सुभाष राय हो, चाहे रजा साहब हो, चाहे हुसैन साहब हो, चाहे वैकुंठम हो, चाहे कोई भी। हम लोग आर्टिस्ट हैं इसलिए हम लोग नाम ले ही सकते, क्योंकि एक बात को समझाने के लिए जरूरी नहीं कि पेंटिंग कहीं हद किसी भी पॉइंट पे बुरी और अच्छा ही नहीं है। पर इंडियन आर्ट का ये स्ट्रेंज मॉडर्न आर्ट का जो पोस्ट इंडिपेंडेंस इंडियन आर्ट है, इसका एक अजीब सी बीमारी है कि साहब अगर रिपीटेशन नहीं करते तो आपका कुछ भला नहीं होने वाला। और बात सही है, अगर आप रिपीटेटिव नहीं है तो आप बहुत ऊंचाई तक नहीं पहुंच पाएंगे, क्योंकि ये जो जो मैंने समझदारी की बात की, आपको एक बार एस्टैब्लिश कर लेना होता है, और अगर एस्टैब्लिश हो गया फिर आप, फिर तो आप खाली पैसे कमाइए। तुमने जो मुझसे कहा बुल के बारे में, बुल मेरा बहुत प्रिय विषय है और ये बार बार लौट के आया है, और ऐसा भी नहीं कि जो बुल बनाएंगे वो कोई मार्केट डिमांड है, पर हाँ मार्केट डिमांड है। अगर मैं इंडियन हूँ, इंडिया में रह रहा हूँ, तो इसकी जितनी बुराई है जितनी अच्छाई है दोनों को लेकर रह रहा हूँ। जिस बात की मैं क्रिटिसाइज कर रहा हूँ, दैट डजंट मीन कि वो गलती मेरे में नहीं है। मैं अपने लिए क्रिटिसाइज नहीं कर रहा हूँ, मैं अपने भले के लिए बात नहीं कर रहा हूँ, मैं कह रहा हूँ जो लोग यंग हैं, जो आने वाली पीढ़ी के लोग हैं, उन लोगों के सामने मैं अपनी बात रखना चाहता हूँ कि उन लोगों के लिए आने वाला समय जो है ये टफ हो जाएगा, कठिन हो जाएगा, कि अगर वो नहीं समझ रहे हैं कि इसमें कहाँ पे हम लैग बिहाइंड कर रहे हैं। धन्यवाद, आप लोगों ने मेरी पेंटिंग देखी। लास्ट था सर, और अभी मैं दोबारा बहुत बहुत अच्छा हुआ, और एक आपकी पूरी जर्नी जो है उसका हमने मजा लिया। तो पिंका जी प्लीज आप क्या? तो यानी कि जो मेरा प्रश्न पहले मैं कह रही थी कि हमारी समृद्ध कला के को देखते हुए, जो शुरू से अब तक के दृश्य को हम देखते हैं, और अभी आपने बात की शुरुआत भी कर ही दी थी कि आने वाली स्थिति जो है वो शायद बड़ी दयनीय और सोचने वाली बात हो जाएगी कलाकारों के लिए, तो वो आप कैसे दृश्य किस तरह से दिखाना चाहते हैं? एक्चुअली दिक्कत सबसे बड़ी बात ये, सबसे ज्यादा ये है कि हम लोग जो दिल्ली में रहते हैं,
हम लोग जो किसी सिस्टम के साथ हैं, जैसे मान लीजिए कि कोई आप ललित कला के चेयरमैन हैं, कोई सेक्रेटरी है, कोई है कहीं कहीं यूनिवर्सिटी कोई कॉलेज में पढ़ाते हैं, हम लोग एक सेंटर डेवलप कर लेते हैं। जैसे मान लिया कि गुरदीप की पेंटिंग जो है बहुत अच्छी पेंटिंग, उसकी वजह कोई भी हो, मेरे भाई हो सकता है, मेरे गाँव का हो सकता है, मेरी भाषा बोलता कोई भी, हमने जब उसको बना लिया, अब हम इसको दिल्ली में बने हुए विचारों को हम पूरे हिंदुस्तान में थोपते हैं। जो रतलाम में बैठा है आर्टिस्ट है, जो देवास में बैठा है, वो चौंक जाते हैं कि भाई ये क्या हो रहा है, ये मतलब यही दिस इज आर्ट। तो ये जो तानाशाही है, विचारों की तानाशाही है, आपके पास चूंकि ताकत है, आपके पास पावर है, आपके पास अथॉरिटी है, आप अपनी आर्ट तो करते ही करते हैं, खुद तो गड्ढे में जाते ही जाते हैं, आप पूरे हिंदुस्तान को लेके जाते हैं। आप मैं आपको मैं बताऊं कि मेरे पास इस बात का तजुर्बा है कि मैंने जितना मैं छोटे छोटे शहरों में गया हूँ, मैं जबलपुर गया, मैं देवास गया, रतलाम गया, आप जानते हैं कितने शहर, आरा में गया, इतना बढ़िया काम कर रहे हैं, उनके साथ उनके काम देखने के बाद मेरे दुख इस बात का होता है कि दिल्ली में ललित कला एकेडमी और कमानी और ये वो दो तीन हॉल में जब तक वो प्रदर्शित नहीं होंगे, जब तक वो रबड़ की मोहर जो होती है ना, ठप्पा नहीं लग जाए कि आप बड़े आर्टिस्ट हैं, उन लोग कुछ होना नहीं। और ये सच है कि उनको कुछ नहीं होना उनका। मैं किसी गलत फहमी में नहीं हूं कि कल जो है रतलाम के आर्टिस्ट को या जबलपुर के आर्टिस्ट को या देवास के या बूंदी के आर्टिस्ट को हिंदुस्तान की कला में जगह मिलेगा, नहीं मिलेगा। अगर आप आंखें खोल रहे हैं, आंखें खोल के देख रहे हैं कि आज जो ऑक्शन मार्केट में जिनके नाम है, वो दो के बजाय तीसरे शहर का नाम नहीं है, बम्बई और दिल्ली के अलावा तीसरा कोई शहर नहीं है, ये वो मंडी है, हमने मंडी बना दी कि पीएजी प्रोग्रेसिव आर्टिस्ट ग्रुप जब बना था और इंडिपेंडेंस जब हुआ इंडिया का, जितने भी आर्टिस्ट है सब आके दिल्ली बैठ गए, क्योंकि बाजार ही है। तो ये जो अट्रैक्ट करता है, एक सेंट्रल सेंटर जो क्रिएट होता है, इस सेंटर को आप फ्रांस के साथ, फ्रांस के पेरिस से तुलना नहीं कर सकते, जो पेरिस एक समय पूरे दुनिया के लोगों को आकर्षित कर रहा है, तो दिल्ली तो ऑटोमेटिक बन गया। आप देख सकते हैं अगर हिस्ट्री को पढ़ेंगे कि आजादी के बाद क्या क्या चीजें घटी, आपने ललित कला एकेडमी बना दिया, पर उसको ये नहीं बताया कि आपको करना क्या है। अब जो भी आईएएस अधिकारी आता था वो कहता कि भैया मुझे तो लगता है कि यही सबसे श्रेष्ठ है। और देखिए हिंदुस्तान की चित्रकला को गवर्न करने वाले लोग जो है वो पेंटर नहीं है, किसी को आपको पोएट मिलेगा, कोई कोई कहानीकार मिलेगा, वो उन लोगों की समझ में, जैसे मैंने कहा था कि सभी कलाओं एक कलाएं एक है और एक ही जगह पे आप बना दीजिए, उसने अपनी जिम्मेदारी नहीं निभाई कि पूरी ललित कला एकेडमी का डायरेक्शन पेंटर को वजीफा देना नहीं था, उसका था कि आम लोगों को बताना कि व्हाट इज पेंटिंग। उनकी समझ में नहीं है, 70 साल बीत गए, आज आप कहाँ खड़े हैं। आज मैं अपनी बता रहा हूँ कि 1974 में जब मैं एग्जीबिशन कर रहा था, एकल प्रदर्शनी, उस समय कानपुर में मैं बिल्कुल नया था, नया इन द सेंस की पेंटिंग के जो लोग थे आर्टिस्ट से वो मुझे नहीं पहचानते थे, और मैंने जब एग्जीबिशन 3 दिन की है तो सुबह से शाम तक हॉल के अंदर पाँच छः लोग रहते ही रहते थे, और शाम को इतने लोग हो जाते थे 20-25 लोग, उनको संभालना मुश्किल था। आज 45 साल की जर्नी मैं पूरा कर चुका हूँ, आज मेरे साथ आप आ जाइए और दिल्ली शहर के सबसे बड़े गैलरी में मैं एग्जीबिट करता हूँ, पहले दिन आपको भीड़ मिलेगी, उसके बाद कोई नहीं दिखाई पड़ेगा, वहीं आपके आर्टिस्ट फ्रेंड आते जाते रहेंगे, और आप उसको कहेंगे महान सफल कार्यक्रम, मेरी प्रदर्शनी बहुत सफल रही, 25 अखबार में निकल जाएंगे। पर हमारा कनेक्ट कहाँ है आम आदमी से, क्यों नहीं हम ट्रैवल करते हैं। हुसैन साहब के अंतिम दिनों में, मतलब कम से कम जो 2 दशक 20 साल मैंने उनको देखा है, उनको देखने की कोशिश की, उनकी पेंटिंग देखने की कोशिश की, कहीं हमको दिखाई नहीं पड़ी, क्योंकि वन मैन शो नहीं होता था भाई। पेंटिंग करना और पेंटिंग बेचना ही अलग बात है, पर जब तक आम आदमी कॉमन मैन आपको एंडोर्स नहीं कर रहा है, जिस जिस बैकग्राउंड को लेके हम बड़े हुए हैं, हमारे यहाँ हो चाहे आप, यू कैन गो बैक टू राजा रवि वर्मा, राजा रवि वर्मा की पेंटिंग खरीदने वाले राजा महाराजा थे, बिल्कुल सही बात है, पर राजा रवि वर्मा को रवि वर्मा बनाने वाले 1000 लोग थे जिनके पास जेब में पैसा नहीं था, जिनके पास पेंटिंग खरीदने का पैसा नहीं था, बट दे गैदर्ड, वो भीड़ करके आए, लोगों ने कहा अरे यार जरूर अच्छा आर्टिस्ट है, तब उसकी कीमत बढ़ी। आज जिसकी कीमत बढ़ती है, जो 32 करोड़ 16 करोड़ की कहानियां सुनाई पड़ती है, इसने तो आम दर्शक को एलिनेट किया। आम दर्शक समझता है कि तो बड़ी गंभीर बात है, 16 करोड़ की पेंटिंग बिकती है तो हमारे मतलब का नहीं है, और उसके ऊपर हमारी समीक्षाएं
जो इतना उसको जटिल बना देते कि पेंटिंग कोई सिंपल चीज नहीं है भाई साहब, ये तो बहुत कठिन चीज है। इसको कठिन क्या है वो जो आध्यात्मिक विश्लेषण करने लगते हैं उससे दर्शक और भी भाग जाते हैं। और जो मैं आपको बता रहा हूँ 74 से जो 2021 का जो सफर मैंने अभी आपको बताया, इसके लिए मैं एकमात्र जिम्मेदार मानता हूं कि हमारे हिंदुस्तान का जो आर्ट मैनेजमेंट है और जो आर्ट क्रिटिसिज्म है इसका असर है। और ये केवल इंडियन कंसेप्ट इंडियन इशू नहीं है, आप इंग्लैंड में या विदेशों में एक नया वर्ड चला है इंटरनेशनल आर्ट इंग्लिश, वो भी इसी तरह का है जिसमें कि आध्यात्म की बातें और अंग्रेजी में इस तरह के वर्ड इस्तेमाल करना कि अगले को समझ भी ना आए। ये जो जब तक आप लोगों को नहीं समझाएंगे तब तो आप इसका मतलब यू आर सेंडिंग अक्रॉस अ सिग्नल कि आपकी समझने की चीज नहीं है। आप अपने दिल पे हाथ रख के बताइए क्या ऐसा माहौल नहीं है कि हम कोशिश नहीं कर रहे कि पेंटिंग में जो हमने एक कुछ भी बनाया है उसके बारे में हम तमाम तरह के तर्क देते हैं, तमाम तरह की व्याख्याएं प्रस्तुत करते हैं और उसको हम छाप के दे रहे हैं। हम तो सोचते नहीं कि हम अंग्रेजी में लिख रहे हैं, हिंदी में लिख रहे हैं। व्हाट विल हैपन टू ए महाराष्ट्री, मराठी को क्या होगा या केरल के आदमी क्या होगा, हमें चिंता नहीं है क्योंकि हमारा जो बायर है वो एक क्लास है। सरल भाषा में अगर हम बात करें जो व्यूअर है जो एक आम इंसान है वो उसको कैसे हम ये समझा सकते हैं कि एक काम को जो एक कलाकार ने बनाया है चाहे वो फोटोग्राफी किया है चाहे वो पेंटिंग बनाया है चाहे वो मूर्ति बनाई है किसी भी मीडियम में उसने काम किया तो वो सरल भाषा में उसको ऐसे समझा सकता है आम इंसान को, नंबर एक सर। नंबर दूसरा सर कि एक जो लैंग्वेज जो एक आर्टिस्ट क्रिएट करता है अपने काम के थ्रू वो लैंग्वेज की एक जो इम्पोर्टेंस है आम आदमी के लिए और समाज के लिए वो कैसी होनी चाहिए उस पर जरूर सर मैं चाहूंगा कि आप थोड़ा सा दृष्टिकोण डालें। बहुत सही सवाल है क्योंकि मैं इस पे बोलना भी चाहता था जी। दरअसल दिक्कत ये कि जब हमारे पास जो लैंग्वेज है जो शब्द है हमारे पास उसकी सीमा है, हमारे पास शब्द नहीं है। अभी जो तो आपने इस्तेमाल किया शब्द ना समझाना जी। तो समझना समझाना का मतलब मान ली कि हम कहे कि कहानी, मुझको प्रेमचंद की कहानी समझ में आती है तो उसका मतलब एक समझने समझ शब्द का एक कोनोटेशन होता है कहानी के संदर्भ में। जब आप कहते हैं कि मुझे मुक्तिबोध की कविता समझ में आती है तो ये वो समझ नहीं है जो कहानी की समझ थी। द सेम वे जब रविशंकर सितार की बात करते हैं आप तो रविशंकर की सितार को समझना जिस तरह समझते हैं उस तरह से आप कहानी नहीं समझते, उस तरह कविता नहीं समझते हैं। चूंकि हमारे पास वर्ड नहीं है तो हम पेंटिंग पर भी लाद देते हैं कि पेंटिंग समझ में नहीं आ रही, जबकि आम छोटी सी चीज है कि पेंटिंग समझने की चीज ही नहीं है, पेंटिंग अनुभव करने की चीज है। पेंटिंग असल में जो मैंने पहले से शुरू से मैं कह रहा हूं कि हमारी जो तैयारी है एक तो उसमें गड़बड़ी थी। हम लोग भक्तगण हैं बिल्कुल, इतने 24 करोड़ ना 18 करोड़ जो देवी देवताओं का जो दबाव है, वह जितने करोड़ देवी देवता है उतने करोड़ कहानियां हैं तो उनके चित्रण, तो हम लोगों ने पेंटिंग किसे कहते हैं और इलस्ट्रेशन किसे कहते हैं इन दोनों में फर्क नहीं समझा। We have been appreciating illustration as painting, और उसके तमाम खूबसूरती चीज बता चले गए। जो आप कह रहे हैं ना तो इसके साथ जुड़े हुए मैं एक बात और जोड़ना चाहूंगा फिर मैं खत्म करूंगा कि जब भी कोई क्रिएशन करता है चाहे वो कहानी लिखता है कविता लिखता है या पेंटिंग करता है गाना गाता है उसके सामने दो शर्तें रहती हैं कि वॉट टू डू एंड हाउ टू डू। एक पेंटिंग हमें क्या बनाऊंगा मैं और जब तय कर लेता हूँ क्या बनाऊंगा तो सवाल आता है कि हाउ टू कैसे करूंगा, क्रॉस हैच करूंगा या कलर करूंगा या मूर्ति बनाऊंगा। इंडियन आर्ट की हिस्ट्री अगर गौर करेंगे आप चाहे अजंता देख लीजिए चाहे एलोरा देख लीजिए चाहे खजुराहो देख लीजिए, समझने के लिए इनको दिमाग में रखिए, जरा अजंता को रखिए खजुराहो को रखिए। हम कहते हैं खजुराहो में क्या आर्टिस्ट ने मूर्ति बनाई है साहब, कमाल किया है, पर आपको लगता है कि आर्टिस्ट ने बनाई है? आपको नहीं लगता कि वो गुलाम थे, उनको सोचने समझने की कोई छूट नहीं थी, सोच कोई और रहा था जिसके पास जेब में पैसा था। इन्होंने क्या किया, व्हाट टू डू जो मैंने कहा ना क्या बनाऊंगा, इस पर किसी चित्रकार का हाथ नहीं था, कलाकार का हाथ नहीं था। हाउ टू डू जहां पे स्किल आता है जहां पे कौशल आता है उस मामले में वे आर्टिस्ट इतने महान थे कि आज भी हम उसकी तारीफ करते हैं। पर वो आर्ट जिसे कहते हैं वो आर्ट इसलिए नहीं है कि वो उस व्यक्ति की खुद की उपज नहीं है समझ। आप अगर अजंता में खड़े होते हैं फ्रेस्को के सामने जहाँ पे जातक कथाओं का चित्रण है तो आप समझते हैं कि जो बना रहा था वो जातक कथाएं
मैं जानता था। तो क्या क्या किया उसने, जातक कथाओं का जो की जो बात है, जो चर्चा है, उसको पेंटिंग के बाहर रखा। अब उसने पेंटिंग समझाना शुरू किया, उसका उद्देश्य है बौद्ध धर्म का प्रचार। उसने जातक कथा की कहानी बना दी, उनसे बताया पेंटर से कि वे ऐसे ऐसे बनाओ, उन्होंने बना दिया, उनके पास स्किल था, बहुत खूबसूरत बना। लेकिन एज ए दर्शक, जब युगों के बाद एक के बाद एक जनरेशन के दर्शक आते गए, उन्होंने ये देखा कि साहब ये तो कमाल की कहानी। जब बंगाल स्कूल बन रहा था 1901-2 में, तब बंगाल के बहुत सारे आर्टिस्ट ये लोग गए थे वहां पे अजंता में इंडियन आर्ट की खोज करने, कि हमारे इंडियननेस ऑफ आर्ट जाएंगे। तो आप गए थे क्या देखने, आप गए थे फॉर्म देखने, ये किस फॉर्म में बना है। आप जब लौटे तो उसको कंटेंट भी लेके लौटे, और जब बंगाल स्कूल देखेंगे तमाम तरह के देवी देवताओं के चित्र हैं, जो वो अजंता वाले बना रहे थे 2000 साल पहले, वो आप 1901-2003 के आसपास जब बंगाल स्कूल बन रहा है, इसे हम लोग न्यू इंडियन आर्ट कहते हैं, इस जो नव भारतीय चित्रकला में जो आधुनिकता है, ये आधुनिकता है कि कहां शाहजहां मर रहा है, वो मर रहे हैं शाहजहां, उसका चित्र मॉडर्न है। आप सम्राट अशोक का चित्र मॉडर्न है, रामचरितमानस के चित्र बना रहे हैं, वो मॉडर्न है। तो ये जो दिक्कत हुई है हमारे कि एक शब्द में इसको बयां कर दूं, ये संभव नहीं है। आज आप देखिए कि हमारे इंडियन आर्ट में जो भी जिस तरह से कहानी नरेट किया गया, वो उसकी उसकी समस्या है जिन्होंने नरेट किया, पर हमारे पास जो चल के आई है वो अकबर की कहानी है। अकबरनामा अगर देखेंगे आप, अकबर की कहानी, अकबर ने पैसे दिए, 4 पैसे उस लेखक को दिए, इसने लिखा कि अकबर ने एक लाठी से गेंडे का शिकार किया, और 2 पैसे उस आर्टिस्ट को दिए, इसने पेंटिंग बना दी कि एक लाठी से गेंडे का शिकार हो रहा। तो आप उसको आइसोलेट करके उस पेंटिंग में रंग कैसा है, उस पेंटिंग में लाइट कैसा है, उस पेंटिंग में क्या हम फील करें, वो तो हमने देखा नहीं। आपको कहा गया कि रागमाला के सीरीज बनाया गया, रागमाला क्या है, हमें अगर नहीं पता कि भैरवी क्या है, आपने पेंटिंग के जरिए एस्टैब्लिश करने की कोशिश की। तो इसने हमने क्या किया, जो समाज बना उससे पेंटिंग के बारे में उसकी डेफिनेशन वॉज नॉट वेरी क्लियर। और पिछले आजादी के बाद जो 70 साल है, यहां चित्रकारों ने भयानक डेवलपमेंट किया, वो रंग वंग छोड़ के बिल्कुल पत्थर उत्ते लकड़ी में और बर्तन भाड़े में चले गए, और समाज जो है ना वो पीछे चला गया। आज जो खाई जो 47 में खाई थी दर्शक या आम दर्शकों और इनके बीच में, चित्रकारों के बीच में, आज वो कई गुना बढ़ चुकी है। 70 के दशक में जब हम पढ़ रहे थे कॉलेज में स्कूल में, तब हमारे पास इलस्ट्रेटेड वीकली आती थी, हमारे पास धर्मयुग आती थी, हमारे पास तमाम मैगजीन आती थी जिसमें हम चित्रकारों को देखते थे, हम पनिक्कर साहब को के काम देखते थे, हम हुसैन साहब के काम देखते थे, वो बंबई के रहने वाले, हम देखते थे कि सतीश गुजराल का काम है, ये दिल्ली के रहने वाले, हमारे पास आ रहा था, कानपुर में बैठा हुआ मैं हिंदुस्तान की कला को जान रहा था। आज का चित्रकार सिवा अपने मोहल्ले के कला के अलावा कुछ नहीं जानता, उसको नहीं पता है, इसलिए वो क्या नेचुरल ढंग से वो अपने को आइडेंटिफाई करता कि मैं पटना का आर्टिस्ट हूँ, बिहार का आर्टिस्ट हूँ, कोई कहता कि मैं चंडीगढ़ का आर्टिस्ट हूँ, पंजाब का आर्टिस्ट हूँ। तो ये जो एक जटिल चीज है, इसको सॉल्व हमें करना है, कोई नहीं करेगा। तो हमें लगता है कि जो आप समझाने की बात कर रहे हैं, इन चीजों को हर आर्टिस्ट अपने को सवाल पूछना चाहिए कि जो समझाने वाली बात है, अगर पिकासो को पेंटिंग समझाने वाली बात है, तो पिकासो के मर जाने के बाद उनकी पेंटिंग रिडंडेंट हो जानी चाहिए, क्योंकि पिकासो बैठे समझाने से रहे, और जो समझा रहा जिसके ऊपर जिम्मेदारी दी गई या जिसने अपने पर जिम्मेदारी ली है, वो आपको ये समझा रहा कि मैं कितना ज्ञानी हूं, पेंटिंग नहीं समझा रहा। आप देख ही रहे जो आज का माहौल है चारों तरफ, जिस तरह से क्रिटिसिज्म हो रहा है, जिसके जरिए एक आर्टिस्ट आम आदमी तक पहुंचता था, उसको इतना जटिल बना दे रहा है कि मेरी ये किसी की भी सिंपल से सिंपल पेंटिंग उसको जटिल बना के पेश किया। अब कोई भी सवाल पूछ सकते हैं? सर मैं सभी जो हमारी आज की जो ऑडियंस है, मैं आप सबसे रिक्वेस्ट करूंगा, अगर आप में से कोई क्वेश्चन पूछना चाहता है तो यू कैन कम ऑन द स्टेज और अपना जो क्वेश्चन है वो आप सर के सामने रख सकते हैं। एनीवन? यस आई हैव। हाँ यस यस निखिल जी। हेलो निखिल जी, आप कहाँ से हैं वो भी बताएं और फिर अपना क्वेश्चन। जी गुड इवनिंग एवरीवन, आई एम निखिल कछावा फ्रॉम रतलाम। मेरा क्वेश्चन सर से है। सर जैसे कि अभी आपने बताया कि युवा पीढ़ी है जो मतलब छोटे सिटीज से है, बिलोंग करते हैं, मतलब कोई उनका गैलरीज पे कोई मतलब ताल्लुक नहीं है,
तो उनके लिए ऑनलाइन जो मीडियम है अभी जो आ गया है जैसे पेंडेमिक में, तो उसका क्या प्रभाव पड़ता है? मतलब जैसे उसके एडवांटेज क्या है और डिसएडवांटेज, प्रोस एंड कॉन्स दोनों आप बताएंगे तो थोड़ा अच्छा लगेगा। देखिए, हर समय के अपने चैलेंजेस होते हैं। जैसे पेंडेमिक के बीच में एक चैलेंज है जो छोटे शहर के लोग अपने ढंग से फील कर रहे हैं, बड़े शहर के लोग अपने ढंग से फील कर रहे हैं, तो चैलेंजेस बदलते हैं। जब हम लोग काम कर रहे थे जब 70s में, हम लोग का सबसे सुकून जो था, मैं आपसे सबसे शेयर करना चाहता हूँ कि जो फर्क आया है, हमने कभी गैलरी को और नहीं देखा। हमने कभी ये नहीं सोचा कि पेंटिंग को बिकनी ही चाहिए, नहीं बिकेगा तो हम क्या खाएंगे। जैसे पेंडेमिक में देखा ना कि कोई ललित कोई एकेडमी जो है वो पैसे दे रही थी कि भाई आर्टिस्ट है वो बहुत कठिन स्थिति में है, उसको फाइनेंशियल हेल्प करें। कई संस्थाओं ने फाइनेंशियल हेल्प करने की बात की। तब मैं ऐसी स्थिति में सोचता हूँ, मैं कवि के बारे में सोचता हूँ। जब भी मेरे साथ कोई प्रॉब्लम होता है मैं पोएट को सोचता हूँ कि वो पोएट जो मुझसे कहीं ज्यादा सोच समझ के एक कविता लिखता है, उसी कविता का तो 20 रुपए नहीं मिल रहे हैं। वो अपनी कला को डिपेंड नहीं करा रहा कि पेंटिंग क्यों बिकेगी तभी मैं रहूंगा। तो आपके जो जैसा जो सवाल आपने पूछा है, छोटे शहर के और ऑनलाइन की बात कर रहे हैं, ऑनलाइन हो ऑफलाइन हो कैसे भी हो, यू मस्ट सी मोर नंबर ऑफ एग्जीबिशन, मोर नंबर ऑफ पेंटिंग्स। और केवल आज की तारीख में मत देखिए, पुरानी पेंटिंग को भी देखिए, उसके इतिहास को देखिए। केवल अपने भारत की पेंटिंग की तरफ एक कन्फाइंड न रहिए, ग्लोबली देखिए। और अपॉर्चुनिटीज आती है अगर ईमानदार हैं, आती है। ये हो सकता है कि 2021 में आज प्रॉब्लम का डायमेंशन और बढ़ गया है, और लॉकडाउन के बाद तो और भी हो गया है। पर मेरे ख्याल से मैं इस मामले में होपफुल हूँ कि कंडीशन जितनी भी खराब हो, लोग कम से कम कला के जो मूल अर्थ है उसकी तरफ जरूर मुड़ेंगे। मैं हरदम अपनी बातचीत में कोशिश करता हूँ कि क्वेश्चन योर सेल्फ, आप पूछिए कि हम क्या सही कर रहे हैं। पेंटिंग की जो खास चीज होती है कि पेंटिंग का उसको समझना जरूरी कि व्हाट इज पेंटिंग। सर, हमारे हमारे बीच में अरविंद शर्मा जी हैं। अरविंद शर्मा यंग आर्टिस्ट हैं और यही हरियाणा से हैं, बहुत कमाल का काम कर रहे हैं अरविंद जी। और हेलो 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 हाँ अरविंद, जी, हेलो हेलो अरविंद, नमस्कार हेलो, नमस्कार सर, नमस्कार नमस्कार। नमस्कार सर। अशोक सर, मैं मतलब कॉलेज में था तो मैं आपकी मतलब मैंने मास्टर्स प्रिंट मेकिंग में ही किया है और एचिंग में मैंने खूब काम किया है। तो जब भी मैं लाइब्रेरी जाता था तो हर टाइम मतलब एक बार मैं आपका कैटलॉग जरूर देखता था हमारी लाइब्रेरी में। मैं कुरुक्षेत्र से, मैंने फाइन आर्ट डिपार्टमेंट से बैचलर और मास्टर्स किया है। बैचलर्स मेरा पेंटिंग में था और मास्टर्स प्रिंट मेकिंग। तो मैं हमेशा आपका वर्क जरूर देखता था क्योंकि मैं भी कुछ इस टाइप से ही फ्लैट कलर करके, और मैं ड्राइंग्स खूब करता हूँ, तो मेरे को हमेशा आपकी एचिंग, ये क्रॉस एचिंग जो आप ड्राइंग करते थे, मेरे को बेहद मतलब पसंद आती थी। और एक जो सिंपलिसिटी जो आपकी फॉर्म होती है, तो मतलब मेरे को बहुत ज्यादा अट्रैक्ट करती थी। तो सर, मैं यही पूछना चाह रहा था कि जो आप एचिंग करते हो, आप कैनवस पे मतलब कौन सा आप इंक और पेन का यूज करते हो? क्योंकि जस्ट सर, मैं अभी भी रिसेंट आपका ये सेशन सुनता सुनता भी मैं वर्क ही कर रहा हूँ, और मैं मार्कर से ही पेन पे अभी एचिंग कर रहा हूँ। मैं आपको दिखाना भी चाहूंगा। जी देख रहे हैं, मार्कर यूज कर रहे हैं आप? हाँ जी सर, मैं मार्कर से कर रहा हूँ ये। एक्चुअली आप क्या चाहते हैं ये मीडियम डिसाइड करेगा। जैसे आपने मार्कर से इस्तेमाल किया है तो जो कंटूर्स हैं वो काफी लिरिकल हैं और मतलब ज्योमेट्रिक नहीं है। तो जब हाँ जी, पेन का निब जो जो टिप होता है वो जब हार्ड होगा, जैसे निब इस्तेमाल करेंगे, डिप निब जो इंक में डुबो के, तब हाँ वो जी, निब पॉइंट जो हार्ड होगा, जैसे कि आप एचिंग में करते हैं कि एच करते समय आप सॉफ्ट नहीं यूज करते, तो आपका जो बेस्ट बेस्ट आपका जो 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 कैलिबर है, क्योंकि तो आप एचिंग से आते हैं तो आपको हार्ड निब इस्तेमाल करना चाहिए। एक हार्ड निब, इट विल बी मोर नियर टू योर एचिंग, तब आपको अलग मजा मिलेगा, क्योंकि जो हाँ जी। मार्कर इसे की जो टिप जो है बड़े सॉफ्ट होते हैं। एक्चुअली सर, ये मतलब मैं अपना पर्सनल वर्क नहीं कर रहा हूँ, तो इसलिए मतलब मैं नहीं, वो मतलब ऐसा मटेरियल यूज कर रहा हूँ, मतलब ये किसी और वो के लिए मैं मीडियम वर्क कर डिसाइड रहा हूँ। करता है कि हाँ आप जी, बनाते हैं। हाँ सर, और जब आप हार्ड निप लेते हैं, जब टिप जो हार्ड होता है, तो
तो आपका पेंटिंग का जो फॉर्म होता है, जैसे कि मेरे काम में आपने देखा होगा, काफी ज्योमेट्रिक लाइंस आते हैं, वो ऑटोमेटिक इस मीडियम से ही आएंगे। अगर मैं मार्कर यूज करूँ या कोई सॉफ्टवेयर मीडियम यूज करूँ तब शायद कुछ और हो इसमें। मेरे को लगता है उसमें स्ट्रेट लाइन नहीं मिलेगी हमें इतनी। जी, जो लोग और एक तरह का क्रॉस हैच करते हैं, जो गोल करके करते हैं या स्टेपल करते हैं, ये अपने अपने मीडियम की बात है। और इसी तरह से मीडियम जो है वो आपके प्रोडक्शन को, पेंटिंग को इफेक्ट करता है और पेंटिंग जो मीडियम सिलेक्ट करता है। ये तो सर हमारे हमारे बीच में प्रकाश खंडे जी हैं। प्रकाश खंडे जी रोहतक से हैं। प्रकाश जी, अगर आप कुछ क्वेश्चन पूछना चाहें तो आप प्लीज आप भी मंच पे आ सकते हैं। आप हमेशा इसी तरह हमारे साथ जुड़े रहते हैं। प्रकाश खांडे जी। सर प्रणाम। सर हाँ प्रणाम। सर प्रणाम। बिल्कुल बिल्कुल। सर भौमिक सर, वैसे मैं आपका विचार वगैरह तो ऑलमोस्ट मैं काफी पढ़ा भी हूँ। संदेश है कि आपका जो उद्बोधन है उद्बोधन है जिसमें वाकई कला के प्रति हमारे क्या दृष्टिकोण होना चाहिए कि जो लोग कला को कैसे एक... तो दरअसल सर वाकई में ये बहुत गंभीर प्रश्न है कि हम कला को कला की दृष्टि से न देखते हुए ओरा बना देते हैं। ओरा बनाते हम ओरा को पढ़ना शुरू कर देते हैं और कला का जो मूल है वो भूल जाते हैं। सर सर वाकई बहुत अच्छा लगा सर आपको। वंस अगेन सर, वैसे भी आपका जो लेख है सर, वो लेख को जितने ऑलमोस्ट आपका लेख है सर, बहुत बेहतरीन लेख होते हैं जिसमें हमेशा कुछ नया सुनने, हमें समझने और सीखने को मिलता है। सर थैंक यू सर, बहुत बहुत धन्यवाद। थैंक यू खांडे सर, थैंक यू। आपकी पेंटिंग में विषय और आकार एक एक हो गए हैं। अक्सर ये कहा जाता है कि एक अच्छी पेंटिंग वो है जिसमें विषय और फॉर्म दोनों आपस में अलग नहीं दिखाई दें। आपने बड़ी बखूबी से नश्वर द्वारा अनश्वर को प्रकट कर दिया है। बहुत ही मैं देखा है कि एक पक्षी की आंख जो रियल नहीं है, एक आइडियलाइज्ड है, लेकिन वो रियल आंख से भी ज्यादा संदेश देती है। एक कपड़ा डाला हुआ शरीर पे किसी पपेट के, वो जरूर किसी आदमी से प्रेरित हो सकता है, किसी फिगर से, लेकिन उसमें जो नवीनता है और उसमें जो उस आकार के हिसाब से कहने का पक्ष है, ये इतना कुछ जब आपके दिमाग में आपके भावों से प्रकट होता है तो इसमें आपके हाथों की भूमिका क्या होती है? क्योंकि ड्यूरर कहते थे, एल्बर्ट ड्यूरर, ही वॉज ए वेरी ग्रेट पेंटर, कि हाथ रियाज के बाद वहां पहुंच जाते हैं जहां वो दिमाग का भी मार्गदर्शन करते हैं। क्या आपको भी लगता है कि आप जब इतना काम करते हैं और करते करते कहीं ना कहीं आपके हाथों के सुझाव आपके मन को मानने पड़ते हैं? ये मैं आपसे, ताकि मेरे कई स्टूडेंट भी बैठे हैं और ये आप उनको प्रकाश डालें प्लीज। आपका सवाल बहुत कठिन है क्योंकि मैं तो चीज को बहुत सरल करता हूँ और मुझे एक ही बात समझ में आती है कि जो आप स्टूडेंट के लिए आप बात कर रहे हैं कि वो जो प्रैक्टिस होती है जब हम किसी काम को करते हैं तो बात तो दिमाग में आती है कि हमें ये बनाना है और प्रैक्टिस हमें जो ये करता है कि जो हमारे मसल्स हैं वो तैयार करता है, जिससे कि जब हाथ में पकड़ा हुआ जो ब्रश है वो वैसे ही चले जैसे कि दिमाग में बात आई थी। जिसका ये दोनों, हाथ से चलना और दिमाग में जो आया था, इन दोनों में फर्क जितना कम होगा शायद उसकी रचना उतनी ही उसकी रचना होगी। इतना मानते हुए मैं आपके सवाल पे आता हूँ कि जो आप कह रहे हैं उस दिशा में मैंने कभी सोचा नहीं है। मुझे स्पॉन्टेनिटी बहुत इंपॉर्टेंट लगती है। मैं आपको छोटा सा, मैं आपके स्टूडेंट्स के लिए बताता हूँ कि कभी जो बुल का पूरा सीरीज है, मेरे एक सीरीज को लेकर आप बात कर रहा हूँ कि बुल का सीरीज जो है मेरे पास एक अद्भुत ढंग से आया कि दीवार पे जो एक बार मैंने कभी पानी का छींटे देखे तो एक बुल का फॉर्म आया था, तो उसको मैंने फिर स्केच करना शुरू किया, फिर मैंने ओरिजिनल बुल को भी उसके साथ स्केच किया और धीरे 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 मेरा ये फॉर्म बना। मेरा अपना मानना ये है कि आज की तारीख में
अगर हम मानते हैं कि कोई खुदा है ऊपर जिसने पूरी कायनात को बनाया है, तो ये जो क्रिएशन है, ये जो रचना है, और आप जब बनाते हैं आप भी अपने पेंटिंग के खुदा होते हैं, आप बना रहे हैं। और उस बनाने की प्रक्रिया में दो ऑप्शन मेरे पास है, एक जो खुदा ने जो बनाया है, जैसे गुलाब का फूल बनाया, उसको मैं अपने कैनवस के ऊपर ही क्रिएट करूं, गुलाब को गुलाब जैसे बनाऊं, हाथी को हाथी जैसे बनाऊं, या दूसरा ऑप्शन है कि मैं कुछ ऐसा करूं कि जो लोग कहें कि अरे ये तो फूल है, पर गुलाब का ना हो, एक चिड़िया हो जो परिचित चिड़िया नहीं, हमने जो 20,000 चिड़िया हम जानते हैं, जिसे किसी के चोंच छोटे हैं, किसी के चोंच बड़े हैं, किसी के पैर छोटे हैं, किसी के पैर बड़े हैं, इन विविधताओं से बिल्कुल हटके अगर 3,000 चिड़िया हम जानते हैं, तो मेरी चिड़िया जो है वो 3,001 नंबर जब तक नहीं होगी, तब तक वो क्रिएशन नहीं हुआ, हमने रिक्रिएट किया। तो अपने अंदर जो क्रिएटिविटी का सवाल है ना, उसको मैंने इसी तरह से एड्रेस किया है। और मैं जैसे कि शुरू में कह रहा था, रविंद्रनाथ टैगोर ने जो बातें अपनी पेंटिंग के बारे में या ओवरऑल पेंटिंग के बारे में लिखी है, हम लोगों को दुर्भाग्य ये है कि हम लोगों ने आर्ट्स कॉलेज में हमने उनको नहीं पढ़ाया, किताब ही नहीं है तो पढ़ाएंगे क्या, वो कुछ बंगला में कुछ इंग्लिश में अवेलेबल है, रीजनल लैंग्वेज में नहीं है। पर ये मुझे बहुत आश्चर्य लगता है कि इस बात को कंसीव करना कि जो हमारे प्रकृति में है, हम ऐसी चिड़िया को बना रहे हैं, या अपनी बात कहने के लिए उस चिड़िया को बना रहे हैं, जो कि हमारे देखी हुई चिड़िया का कोई कॉपी नहीं है, ये हमारा खुद का क्रिएशन। सर ये हमारे बीच में सर राधिका जी हैं, कोई राधिका जी आप क्वेश्चन पूछना चाह रहे थे, काइंडली आप एक बार मंच पे हैं, लास्ट क्वेश्चन नहीं है, राधिका जी। जी जी सर, हेलो सर, गुड इवनिंग सर। सर मैं राधिका उत्तराखंड से बिलोंग करती हूँ, और मेरा सबसे क्वेश्चन ये है कि आजकल जिस हिसाब से आम जनता, जैसे आम लोग हैं, जैसे हम कुछ भी आर्ट करते हैं तो रियलिस्टिक काम को समझते हैं, जैसे किसी का पोर्ट्रेट बनाया तो वो सिर्फ उस पोर्ट्रेट को देख के समझते हैं, जैसे किसी पेड़ को बनाया या किसी पहाड़ को बनाया तो वो समझते हैं, बट जब हम किसी अब्स्ट्रैक्ट आर्ट करते हैं या कोई हम ऐसे इंजॉय करके जब हम काम करते हैं तो आम लोग समझ नहीं पाते हैं, तो इस चीजों को कैसे मतलब थोड़ा सा अगर आप इसमें थोड़ा सा बता देंगे, जैसे हमें काफी इस चीजों को बताना होता है कि हाँ सब पूछते हैं, मेरे घर वाले तक पूछते हैं कि आप काम तो करते हो बट आम लोगों को कैसे समझाते हो आप, तो मैं चाहती हूँ कि सर थोड़ा सा आप, अशोक सर आप प्लीज, थोड़ा सा टाइम कम है तो काइंडली। मैंने असल में इस क्वेश्चन को मैंने पहले ही किया है कि जो हम लोग दूर हट गए, जो जो आप आपको दिक्कत आ रही समझाने में नहीं, उनको अनुभव करने में दिक्कत आ रही, उसका रीजन ये है कि हमने पिछले 50-60 साल 70 साल जो है हमने जो आम जैसे आपके घर वालों के साथ आपका जो पेंटिंग के थ्रू जो रिश्ता है वो दूर हट गया है, जिससे चैलेंज इसका मतलब ये नहीं कि आप अपना एब्स्ट्रैक्ट वर्क को समझाना शुरू करें, ऐसा ना करें, लेट देम फील, प्रॉब्लम आएंगे पर प्रॉब्लम हम लोग बाहर भी निकलेंगे। बात हो सकती है कि हमने हमारे पास ऑप्शन नहीं है समाज को लेके चलने का, क्योंकि पहले से ही जो जमीन तैयार है उसमें हम समाज से पहले से कटे हैं। अब सवाल ये कि जो समाज में घटित हो रहा है उसका उसका प्रतिबिंबन कैसे हो रहा है, मैं मानता हूँ कि जो कुछ भी हो रहा है अगर उसमें हम चेंज करना चाहते हैं तो पेंटिंग या कोई भी आर्ट फॉर्म इज नॉट द राइट मीडियम, आपको सड़क पे उतरना पड़ता है चेंज करने के लिए, केवल पेंटिंग करके कोई समाज ना बदला है ना बदलेगा, उसके लिए आपको संघर्ष करना पड़ता है, संघर्ष का कोई ऑप्शन नहीं है पेंटिंग कि पेंटिंग में मैंने मुक्ति दिखा दी तो समाज में मुक्ति आ गई, ऐसा शायद नहीं होता। अगर आपकी इजाजत हो सर, जो आज का जो हमारा सेशन हुआ है तो मैं हमारे जो मेंबर रितु जी है मैं उनको मंच पे बुलाना चाहूंगा ताकि जो सेशन के दौरान जो एक्सपीरियंसेस रहे हैं तो उसका जो कंक्लूजन है वो आप सबके साथ शेयर किया जाए। रितु जी काइंडली आप मंच पे आए। और रितु जी, हेलो एवरीबॉडी, एम आई ऑडिबल? जी या सो थैंक यू सर सो मच, एंड थैंक यू प्रियंका जी, आज का सेशन बहुत ही थॉट प्रोवोकिंग और इंटरेस्टिंग रहा। तो जैसे कि सर ने एम्फोसाइज किया जो स्टूडेंट्स के लिए, जो भी व्यूअर्स है, कि हमें बहुत लाइक एग्जीबिशंस को देखना चाहिए, पेंटिंग्स को रिव्यू करना चाहिए, जाना चाहिए, जितना एग्जीबिशंस में जाएंगे उतना हमें सीखने को मिलेगा, और हमें अपनी आईज को लाइक आईज इज लाइक अ गुरु टू अस, वी शुड कीप अवर आईज ओपन टू अंडरस्टैंड व्हाट इज हैपनिंग अराउंड अस एंड व्हिच इज वेरी इंपॉर्टेंट। और इन्होंने एक बहुत अच्छी चीज कही
कि कभी भी खुद को किसी दायरे में मत रखो, छोटे छोटे दायरों में मत बांटो, और लाइक हर दिशा से सीखो, हर तरफ से सीखो, मतलब लिमिटेशंस नहीं होना चाहिए आर्ट में. एंड सेकेंडली इन्होंने बोला कि चित्रकला एक ऐसी कला है कि वी कैनॉट कंपेयर इट विद एनी अदर फॉर्म ऑफ आर्ट, बिकॉज ये लाइक इट इज इस चित्रकला एक महसूस करने की चीज़ है, समझने की चीज़ नहीं है. तो लाइक वी शुड बी फोकसिंग ऑन दैट रादर देन डिराइविंग मीनिंग्स और अंडरस्टैंडिंग इट. Another thing that he talked about is that basic understanding of what painting is or what art is missing in the society. We are living with the preconceived notions. पहले से ही बनाई हुई धारणाएं हमारे दिमाग में हैं. जब भी हम किसी पेंटिंग को देखते हैं उसी चीज से एसोसिएट करने बैठ जाते हैं. तो हमें इस चीज से लिबरेट होना चाहिए और पेंटिंग को एज अ पीस ऑफ आर्ट देखना चाहिए rather than associating with what we have in our minds already. और इन्होंने एक अदर बहुत अच्छी बात कही कि पेंटिंग शुड हैव दैट सिंप्लिसिटी, करेक्टर ऑफ सिंप्लिसिटी एंड लाइक इट शुड बी अनकॉम्प्लिकेटेड. सो वी कुड सी इन हिज स्लाइड शो दैट बोथ द करेक्टर्स वर प्रेजेंट एंड वी रियली अप्रिशिएट दैट. सो आई रियली एम रियली थैंकफुल फॉर दिस ब्यूटिफुल सेशन सर. थैंक यू वेरी मच. थैंक यू रितु जी. थैंक यू सर. अंत में मैं चाहूंगा अशोक जी अगर सर आप कुछ अपनी बात आखिर में हमारी ऑडियंस के लिए कुछ कहना चाहें तो आप 2 मिनट सर प्लीज आप ले. मैं 2 ही मिनट लूंगा जो लोग हैं उनके लिए. बहुत बहुत शुक्रिया आप लोगों का कि आप लोग आए और सुने. और मैं मानता हूं कि ये छोटी जो बैठक है इसमें बात नहीं होगी क्योंकि जो डैमेज है ऑनेस्टली अगर कन्फेस करें जो डैमेज है वो 70 साल का नहीं है, वो 2,500 साल का है. और चित्रकला को समझने के लिए एक बहुत बड़े मंच की ज़रूरत है, एक सेमिनार की ज़रूरत है जिसमें कि मेरे अलावा भी लोग बात करें, एक विमर्श की ज़रूरत है. आज हम लोग बहुत आगे निकल गए हैं. एक तरफ हम दुनिया के सबसे जो एकदम कंटेम्प्रेरी जिसे कहते हैं उसके तरफ चले गए हैं. हम लोग परफॉर्मेंस में गए हैं, हम लोग इंस्टॉलेशन में गए हैं, सब कुछ गए हैं. बहुत अच्छी बात है. और ये सब परफॉर्मेंस, इंस्टॉलेशन, पेंटिंग, इसकी व्याख्या भी हम अंग्रेजी में कर लेते हैं, ये भी अच्छी बात है. पर इसके साथ साथ पूरी जनता हमसे कट गई है. मेरा आप लोगों से यही मतलब अपील है कि पेंटिंग तो कीजिए. अगर पेंटिंग नहीं भी कर रहे हैं, अगर आप पेंटर नहीं भी हैं, आप कम से कम पब्लिक से, आम जनता से कनेक्ट कीजिए. आप देखिएगा कितना आनंद मिलता है कि जब लोग आपके अप्रिशिएट करते तो आपको ताकत मिलती है. पर जब मार्केट आपको अप्रिशिएट करते तो आपको शक होता है. कई कारण होते हैं मार्केट के अप्रिशिएट करने का. और ये एकदम अपने आर्टिस्टों के बीच के जो डिस्कशन होते हैं, हम लोग कस्ड कि हम लोग जब डिस्कस करते हैं, हम लोग बात करते हैं कि 15 लाख की बिकी है, 25 लाख की बिकी. हमको जो सुन रहे हैं वो कम से कम इस बात को कहे कि आने वाले दिन में प्राइस को लेके और सेल को लेके आर्टिस्ट आर्टिस्ट के बीच में कोई बात नहीं करेगा. बस मुझे इतना ही कहना है. और मैं चाहूंगा कि बार बार आप लोगों से मिलूं और जिनको भी कोई भी सवाल जो आज छूट गए हैं वो मुझे सीधे प्रश्न कर सकते हैं, गुरदीप के थ्रू भी प्रश्न कर सकते हैं. आई एम ऑलवेज ओपन. मेरा फोन खुला रहता है सारे दिन. एनी टाइम यू कैन कॉल मी एंड टेल मी योर प्रॉब्लम एंड वी कैन शेयर इट. बहुत बहुत धन्यवाद आप लोगों का. बहुत अच्छा लगा सर, क्योंकि आपके एक्सपीरियंस जो हमें देखने का सुनने का जो एक तजुर्बा रहा है जो आपका पूरी लाइफ में वो जो इस मंच पे मेरे मुझे जो लगता है कि सारी ऑडियंस ने एंजॉय किया सर. और जो आपके वर्क्स में स्पेशली जो वेरिएशन थी वो भी बहुत कमाल थी सर. जिस ऊर्जा के साथ आप लगे हुए हैं आप हम सभी के लिए प्रेरणा स्रोत हैं सर. थैंक यू सर. थैंक यू सो मच. एंड प्रियंका जी आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया. बहुत ही सुंदर शब्दों में बहुत कम समय में आपने पूरे इसको कहते हैं ना बांध लिया समय को. बहुत अच्छा लगा. थैंक यू अशोक सर. थैंक यू. थैंक यू प्रियंका जी. थैंक यू. थैंक यू ऑल.